नमस्कार, NIOS के कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। NIOS का यह वागदा चैनल शैक्षिक कार्यक्रम है, जिसमें हम DL.ED के शिक्षार्थियों के लिए यह कार्यक्रम लेकर आए हैं। शिक्षार्थियों, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रतिदिन 3 बजे से लेकर 5 बजे तक हम आपके साथ होते हैं और इस कार्यक्रम में आप हिस्सा भी ले सकते हैं। उसके लिए टोल फ्री नंबर है 1800 180 2543, ईमेल है wagda@nios.ac.in। मैं चाहूँगा कि आप अधिक से अधिक संख्या में इस कार्यक्रम में हिस्सा लें, ताकि हमने विशेषज्ञों को बुलाया है, उनके साथ आप संवाद स्थापित कर सकें, अपने मन की जिज्ञासाओं को शांत कर सकें। शिक्षार्थियों, कल भी हमने पर्यावरण अध्ययन पर बातचीत की थी, उसी सिलसिले में आज भी हम पर्यावरण अध्ययन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आज जो विषय हमने लिया है वह है पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में संसाधन एवं सामग्री का प्रयोग, अर्थात रिसोर्सेज एंड मटेरियल फॉर टीचिंग एंड लर्निंग इन EVS। और इस पर विस्तार से बातचीत के लिए हमारे साथ डॉक्टर नीरजा प्रिया हैं, प्रिंसिपल गुरुग्राम रामदास कॉलेज ऑफ एजुकेशन। मैडम, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज पर्यावरण अध्ययन से संबंधित जो विषय है उस पर मैडम विस्तार से आप लोगों को बताएंगी, तो मैं मैडम चाहूँगा कि इस विषय की शुरुआत करें कि इसमें प्रारंभ में क्या कहना चाहेंगे। धन्यवाद सर। दिस टॉपिक रिसोर्सेज एंड मटेरियल्स फॉर टीचिंग लर्निंग EVS इज़ वेरी इंटरेस्टिंग एंड यू मस्ट हैव लर्न एंड हर्ड अबाउट इट। इट्स नॉट फॉर द फर्स्ट टाइम दैट यू आर लर्निंग अबाउट इट, यू आर नोइंग अबाउट इट। You are already familiar with the resources and materials for teaching learning, but we have to focus mainly on EVS teaching. EVS, that is environmental education, means to teach through environment itself. Environment means our surroundings, and it includes natural, cultural, as well as social environment, not only one. That is all the natural resources around us, all included into EVS, and we have to use them effectively for making our subject more interesting, more effective, more lively and more innovative. That's why we have taken this topic today. Another thing is that we have to use low cost or no cost and locally available material. As you know that we are not having very big budgets for different teaching learning resources and materials. So we have to use our environment, our surroundings, low cost and no cost teaching aids and the resources locally available to us. Before we proceed for that, we have to know that what is EVS and what it intends to. EVS at the primary level, mainly it is at the primary level that it is it is intended to foster a reasoned and sensitive concern for the quality of environment and for the management of natural resources. Teachers does need to provide many opportunities to children to interact with the surroundings. And now it has been said that learners expect schools to have state-of-the-art resources, and they also expect that teachers will use them. And not to do so might be considered unprofessional. That is, nowadays the child is very innovative. They are living in a surrounding, in an environment which is very enriched in different ways. So it is expected from the teachers also to be very innovative, very energetic, very new learning they have with them, so that they can use all these things very effectively. If they are doing so, the students are satisfied, teaching becomes very interesting. If they are unable to do so, then it becomes again the passive learning, the rote memorization, the lecture method. But we have to make EVS interesting. So to make interesting subject, we have to add something different, like resources and materials we are discussing today for teaching learning EVS. Before we proceed further, we have to know that what are the objectives of teaching EVS. And according to NCF 2005, there are various objectives of teaching EVS, and some of the objectives are focused here: developing in children
curiosity and awareness about their surroundings. This is one of the most important objective. That is, if we are not aware about our surrounding, if we are not able to create curiosity among the children about our environment, okay, it becomes very difficult to cope up with the environment, to use the environment for teaching ABS effectively. So it is very important objective to develop in children curiosity and awareness about their surroundings. Then it again, the knowledge and understanding of their environment and their relationship or connections. Friends, you know that we live in a particular society or locality, but we are not aware about our own locality. We do not have any knowledge and understanding of our environment. We do not make any relationship or connections with our environment. We live in an isolated environment. We restrict ourselves to our homes, our houses, and we do not want to mix up. But unless and until we do that, we are unable to make EVS studies effective. So this is also one of the objectives of EVS. Another objective is developing effective attributes like appreciation, values and attitudes, and skills of observation and measurement. Friends, I have seen that many a times our students go to different places, but many a times the teachers themselves or we students themselves do not focus on these values and attributes. They are involved in other activities instead of these. So it is very important to develop effective attributes and skills of observation and measurement among the students, and observation is one of the most important attribute which they have to be developed. Then another is collection of information and its processing, creative expressions, etc. These are some of the objectives discussed by NCF 2005 for teaching EVS. Keeping in mind all these objectives, the question arises now, how to make the learning environment as attractive as possible? How to use learners as a resource, and what expertise a teacher might be able to draw on in the local community? This is particularly beneficial for the teachers working in rural areas. You know that in rural areas we have less and less resources. We do not have money to spend. So how to use local resources creatively? This is very useful and very important for a teacher to learn, to know. So they can improvise and make use of local resources in order to teach EVS in more imaginatively and effectively way to become a resourceful teacher. Then what can we done? We can do, or what can we have to be done? What can be done? Then we can make maximum use of the local environment. Local environment starts from the school and family itself as a teaching aid. So we have to make maximum use of the local environment, that is a school or home or family, as a teaching aid. Then another is that what we can do is to make maximum use of the local community. And local community involves parents and other, our neighborhood, our friends, our teachers and other people who are a part of the community as a teaching aid. Then we can utilize the communication system currently in place, and we have different communication systems like telephone, mobiles, even emails. Computer is also one of the important communication system nowadays used extensively. Then we have another thing which we can do is make teaching aids from materials around the school, because sometimes we are unable to purchase, buy or go somewhere else. So we have to use the materials available around the school, like old boxes, magazines, newspapers, and even plastic bottles can be turned into teaching aid. You must have seen on the Facebook or WhatsApp that plastic bottles are used to create gardens also, and the plants are sowed in them, and it is used and looks very beautiful, and they are hanged on the walls also. One question was asked yesterday, ma'am. Okay. If a teacher has to explain about the leaves. Yeah. The teacher was asking that in metro cities there are no plants. So how teacher will teach about leaves? Sir, there are various types of
plants, there are two, you know that there are two varieties of plants, indoor and outdoor, first of all. Mm. Then is that students can, teacher can tell them about the different varieties of plants, mm. like indoor plants, which they can store at home mm. and they can grow at home. Then as I told you that nowadays plastic bottles are used, small pots can also used. Even the waste material like plastic sheets mm. can also be used mm. to grow the plants. And I have so many like this kind of things available nowadays in media, which shows you that how to grow these plants into small, small boxes and with using waste material at available at your home or the school. So teacher can use these kind of multimedia lessons. They can use the, they can grow, show the children how to grow these small plants and mainly the indoor plants if they do not have any place. Mm-hmm. Even kitchen gardens can be used. Even they can, there can, their roofs can also be used. Their walls can also be used to grow the plants and make their houses beautiful, their surroundings beautiful. And they can use the sides of the roads to grow the plants. And they can take different activities to be organized in mm-hmm. the classrooms so mm-hmm. that the students can learn them. They can give this activity to them that they have to bring the seeds, they have to grow into the class and they have to take care of that. It will create a feeling of belongingness among the teachers children. Can take help of audio visuals. Yes, they can take the mm. help of audio visual multimedia lessons. Mm. They can create themselves. And nowadays, as I told you, that many such kind of activities are available on WhatsApp and Facebook, mm-hmm. and they can also use that. And they can and students are also open to them, mm. so they can also explain this from that source also. Yeah. So that can also be done. Mm-hmm. The other thing which we can do is that we can cooperate with other schools directly or by exchange of letters, information. This can be highly motivating for learners. And another is that as just we were discussing about that we can set up a school garden also, and learners can benefit from participating in the planning, planting, growing and use stages in the development of a garden. And this this is very, very good because mm-hmm. it creates a feeling of belongingness. When you yourself are growing a plant, then you have a feeling of belongingness, mm-hmm. and it is very important. And you take care of that, nurture that and protect. Main thing is protection. Mm-hmm. Otherwise, you will have no feeling. You have no feeling if someone is cutting the tree and you do not have. मुझे क्या फर्क पड़ता है बट वैन यू योर सेल्फ इज ग्रोइंग दैट देन यू हैव फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस एंड यू आर केयरिंग दैट देन वी कैन यूज साइबर कैफे इन द लोकल टाउन टू लुक एट वेबसाइट्स विद मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट करंट टॉपिक्स एज आई टोल्ड जस्ट नाउ दैट मल्टीमीडिया लेसन्स ऑडियो विजुअल विजुअल एक्टिविटीज कैन बी टेकन इन टू द क्लास एज वेल एज द चिल्ड्रन कैन बी अलाउड टू सर्च देमसेल्व्स ऑल्सो गोइंग टू साइबर कैफे बिकॉज दे मे नॉट बी हैविंग the availability of desktop or laptop at their home or availability of smartphone at their home. So they can go to the cyber cafe for mm-hmm. this thing. Then what is the importance of teaching learning resources and material? Why shall we are discussing this topic? This is mm-hmm. also very important. Mm-hmm. Then facilitating learning in EVS calls for creative teaching learning process. This is very important that if we want to make EVS very effective, then we have to take our EVS at a level where we are talking about creative teaching learning process, because otherwise it will be monotonous. It will be like again the two-part method, again the lecture method or a passive teaching. But if we want to make EVS interesting, we have to think about the creative teaching learning processes. Thus, developing, maintaining, sharing and utilizing local teaching learning resources and material is very important for an EVS teacher. And therefore, we plan, we identify, we arrange and we use locally available teaching learning resources and material for EVS. That is the main focus of the today's topic also. Then what is a learning resource? Now the question arises, what do you mean by resource? Can anything be resource, or there is something specific which we have to call a resource? Resource means something that can be used to help achieve an aim, like a dictionary, a map, a model, etc. These are some of the examples we will look just now that how many other resources can be available to us. But when a resource is used
in the classroom transaction to help transact EVS lessons better. And then we achieve our aim, what we have expected from that. Then only it can be called a resource. Resources should be related to the objective of the chapter. Yes, yeah? Yes. Mm. They should be related to the objective. Mm. And they should fulfill the aim of the topic or the class, yeah, which we are taking and lesson. If they are not, we cannot call them resource. And they should be relevant also. Relevant means that whatever topic we are teaching, resource should be according to that only. For example, they have given, if a teacher wants to teach about plants, the teacher may use the school garden, community park as a learning resource. वैसे तो ज़्यादातर स्कूलों में स्कूल गार्डन होते हैं, बट कहीं कहीं स्कूल शहरों में ख़ास तौर पर ऐसे भी हैं जहाँ पर गार्डन कम देखने को मिलते हैं, तो वहाँ पर कम्युनिटी पार्क का इस्तेमाल किया जा सकता है. तो कम्युनिटी पार्क बहुत सारे स्कूलों में या स्कूलों के आसपास अवेलेबल है. मैंने ऐसे बहुत सारे स्कूल देखे हैं जहाँ पर पार्क की थोड़ी सी कमी है, लेकिन आसपास के जो स्कूल हैं उनको वो पार्कों को, कम्युनिटी पार्कों को वो वहाँ पर बच्चों को ले जाते हैं, वहाँ पर एक्टिविटी कराते हैं, वहाँ पर सिखाते हैं, डिफरेंट तरह के जो पेड़ पौधे हैं उनको भी दिखाते हैं. तो उसको भी एक टीचिंग सोर्स की तरह हम यूज़ कर सकते हैं, टीचिंग एड की तरह हम यूज़ कर सकते हैं. इसी तरीके से अगर हम कोई कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हैं रिवर के बारे में या पोंड के बारे में, तो हम एक अगर शहरों में तो थोड़ा सा मुश्किल कई बार हो जाता है, लेकिन गांव में तो आसान है कि अभी भी पोंड और रिवर्स जिंदा हैं, मिल जाते हैं. तो हम एक अरेंज कर सकते हैं इस तरह का विज़िट अगर कहीं पर रिवर और पोंड है जहां पर हम टीचर्स बच्चों को ले जा सकते हैं. लेकिन अगर ऐसा कोई प्लान विज़िट हम नहीं कर पा रहे हैं और हम नहीं ले जा पा रहे हैं, तो हम वीडियो क्लिप दिखा सकते हैं या पिक्चर्स दिखा सकते हैं बच्चों को, ताकि उनको एक लाइव एक्सपीरियंस मिले. हम सिर्फ बताएंगे, दिखाएंगे नहीं, तो इतना उनको समझ में नहीं आएगा. लेकिन अगर हम वीडियो क्लिप दिखाते हैं या उनको पिक्चर्स दिखा के उनको समझाते हैं, तो उनको अच्छे तरीके से ये चीज़ समझ में आएगी. और व्हेन यूज्ड ऑल दीज थिंग्स व्हाट एवर वी हैव डिस्कस्ड नाउ इन सच ए मैनर, द अबव लिस्टेड आइटम्स लाइक मैप, मॉडल स्कूल गार्डन, पोंड, वीडियो फिल्म एटसेट्रा, दे ऑल बिकम टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज. मैडम, अगर किसी बच्चे से आप कहें कैनाल देखा है, हाँ जी, तो उनके लिए कुछ आश्चर्यजनक ही, कैनाल क्या होता है? हाँ जी, बिल्कुल सही बात है. लेकिन हम उसको बिल्कुल सही बात है, हम वहाँ ले भी नहीं जा सकते, हम उनको दिखा भी नहीं सकते और कोरिलेट नहीं कर सकते. तो कोरिलेट करने के लिए या तो हमें कोई उसके साथ ऐसे जगह का नाम ढूंढना जोड़ना पड़ेगा जिससे वो उसको कोरिलेट कर सकें, या हमें वीडियो क्लिप और पिक्चर्स ही दिखानी पड़ेगी, क्योंकि सारे संसाधन टीचर के पास भी अवेलेबल नहीं है और इतना समय भी कई बार उनके पास नहीं होता है कि वो सारे स्टूडेंट्स को वहाँ पर ले जा सकें. तो हम इस तरह से कर सकते हैं कि वहाँ की कोई फेमस या टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं या कोई फेमस नाम है उसके आसपास का, तो उससे जोड़कर जो है हम उसको दिखा सकते हैं और बता सकते हैं, तो बच्चे जल्दी से उसको कोरिलेट कर सकते हैं और समझ सकते हैं. Then we have to discuss about the significance of learning resources in EVS. What are the significances? And the significances focuses on developing skills and attitudes necessary to understand and appreciate interrelationship between the humans, culture and biophysical surroundings. जैसे मैंने पहले भी कहा कि आज का इंसान अपने आप में सीमित होता जा रहा है और वो अपने आसपास के एनवायरनमेंट को, अपने पड़ोसी को भी नहीं जानता. लेकिन ये बहुत ज़रूरी है. EVS एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें अपने संसार से जोड़ता है, अपने एनवायरनमेंट से जोड़ता है, अपने पड़ोस से जोड़ता है और अपने ये जीवन से जोड़ता है और जीवित वस्तुओं से और सबसे ही और निर्जीव वस्तुओं से भी जोड़ता है, अपने एक फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस क्रिएट करता है. तो ये बहुत ज़रूरी है कि ये हमें इस तरह की स्किल्स डेवलप करे, एटीट्यूड डेवलप करे जो हमें हेल्प करे ह्यूमंस, कल्चर और बायोफिजिकल सराउंडिंग्स में एक अंडरस्टैंडिंग को क्रिएट करने में और अप्रिशिएट करने में, इंटर रिलेशनशिप बनाने में हमें जो है हेल्प करे. तो ये बहुत ज़रूरी है. तो ये एक सिग्निफिकेंस है अगर हम इस तरह के रिसोर्सेज और मटेरियल यूज़ करते हैं EVS के लिए, वो हमें आसान करता है. इसमें एक डायलेमा मैम है जी सर, लोगों में जी सर, कि जब भी हम एनवायरनमेंट की बात करते हैं तो उनको पेड़ पौधे पहाड़ यही नजर आते हैं. हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि हम उसके एनवायरनमेंट की जब बात करते हैं तो आसमान, पेड़ पौधे और वही हम बात करते हैं. लेकिन जो निर्जीव वस्तुएं हैं, कि जो हमारे पहाड़ हैं, जो हमारे पत्थर हैं, जो हमारे आसपास की सड़कें भी हैं, मकान भी हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, उनको वो एनवायरनमेंट नहीं मानते. लेकिन सोशल और स्पिरिचुअल एस्पेक्ट उसको तो जोड़ते ही नहीं. बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, उसको तो बिल्कुल ही नहीं जोड़ते. मैं बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूँ. लेकिन EVS में हमें ये बताना होगा, और हम बता कैसे सकते हैं कि विद द हेल्प ऑफ रिसोर्सेज एंड मटेरियल्स, उनको दिखा के, उनको बता के, उनको समझा के. कहीं जगह हम विजिट्स भी कर सकते हैं, और नहीं कर सकते तो हम कॉलेज के अंदर ही
उस एनवायरनमेंट को लेकर आ सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं. तो वो हम वीडियो फिल्म्स के द्वारा भी कर सकते हैं, पिक्चर्स के द्वारा भी कर सकते हैं, इवन रोल प्ले वगैरह के द्वारा भी कर सकते हैं, इवन मॉडल्स ला सकते हैं. अगर रियल हमें प्रोडक्ट्स या वो आइटम मिल जाता है तो उसको भी लेकर आ सकते हैं, उसको भी दिखा सकते हैं, तो उसके द्वारा भी हम इसको कर सकते हैं. जैसे आजकल बच्चों में एक कंपटीशन शुरू हुआ है मिनी पार्लियामेंट का. जी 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 बिल्कुल बिल्कुल. सब लोग नहीं जा सकते, बिल्कुल वहाँ, तो वहीं पे क्रिएट कीजिए. बिल्कुल बिल्कुल सर, मिनी पार्लियामेंट क्रिएट करते हैं, रोल प्ले करते हैं और उसके द्वारा हम उसको दिखा सकते हैं. तो ये सिग्निफिकेंस है. इसके अलावा जो और सिग्निफिकेंस है, इट एम्फेसाइजेज ऑन द यूज ऑफ लोकल रिसोर्सेज एंड मटेरियल फैसिलिटेट्स रियल लाइफ बेस्ड लर्निंग एज वी डिस्कस जस्ट नाउ. कि जब हम लोकल रिसोर्सेज यूज़ करते हैं तो ये हमारी रियल लाइफ से कनेक्ट होता है और हमारे साथ एक रियल लाइफ बेस्ड लर्निंग को हमें हेल्प करता है समझने में. तो जितना ज़्यादा हम लोकल रिसोर्सेज यूज़ करेंगे, मटेरियल यूज़ करेंगे, उतना ही ज़्यादा हम अपने रियल एनवायरनमेंट से और रियल लाइफ से कनेक्ट करेंगे, जो हमारे लिए बहुत ही अच्छा है, हमारे समाज के लिए, हमारे देश के लिए, सबके लिए बहुत ही एक अच्छा बात होगी कि हम अपने टीचिंग को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं, अपने स्टूडेंट्स को ये सब चीज़ें सिखा सकते हैं कि अपने एनवायरनमेंट को, जिसमें सिर्फ पेड़ पौधे ही नहीं आते, पेड़ पत्थर भी आते हैं, पहाड़ भी आते हैं, नदियाँ भी आते हैं, हमारे आसपास के लोग भी आते हैं, जीव जंतु भी आते हैं, उनको हम प्रोटेक्ट भी कर सकें, उनकी देखभाल भी कर सकें. इसके अलावा इसके जो और सिग्निफिकेंसेज हैं, इट एनहेंसेज कॉग्निटिव एबिलिटी. बच्चे को सोचने पर मजबूर करता है, उसको जानने के लिए इच्छा जागृत करता है, इसमें कैपेसिटी पैदा करता है. एंड रिसोर्सफुलनेस इन चाइल्ड, जब हम बच्चों को कहते हैं कि ये काम करना है और आप खुद करेंगे, तो बच्चा सोचता है उसके बारे में और वो ढूंढता है वो एरियाज़ या वो जगह कहाँ से मैं ला सकता हूँ. अच्छा, माचिस का भी कोई प्रयोग हो सकता है, अच्छा खाली कागज़ का भी कोई यूज़ हो सकता है, क्या मैं रुमाल का भी कोई यूज़ कर सकती हूँ टीचिंग लर्निंग. तो इमेजिनेटिव पावर बढ़ती है, कॉग्निटिव एबिलिटी बढ़ती है, एबिलिटी कैपेसिटी बढ़ती है और रिसोर्सफुलनेस. अपने घर की रसोई में ही कितना रिसोर्स हैं, घर के अंदर ही कितने रिसोर्सेज हैं, हमारे स्कूल में आसपास हमने कभी सोचा ही नहीं, कभी देखा ही नहीं, लेकिन जब हम ये चीज़ें उनको बताते हैं तो वो बच्चे के मन में वो चीज़ क्रिएट होती है और वो जानने की इच्छा प्रस्तुत होती है और वो करता है. और यही हमारा अगला भी सिग्निफिकेंस है कि इट मेक्स द चाइल्ड क्यूरियस अबाउट सोशल फिनोमेना बाय स्टार्टिंग फ्रॉम द फैमिली टू वाइडर स्पेस. हम देखते हैं कि हम दुनिया के बारे में तो जानते हैं, अपने परिवार के बारे में नहीं जानते, अपने परिवार की कुछ पीढ़ियों के बारे में नहीं जानते, दादा दादी उनके आसपास के नहीं जानते, अपने पड़ोसियों को नहीं जानते, अपने दिल्ली, अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो मैं दिल्ली की हूँ तो मैं दिल्ली को नहीं जानती पूरी तरह से, और हम बात करते हैं पूरे वर्ल्ड को जानने की. तो हमें जब हम स्टार्ट शुरू से करते हैं, लोकल लेवल से करते हैं, तो ये बच्चे में क्यूरियसिटी पैदा करती है अपने सोशल फिनोमेना के बारे में, और फिर हम आगे धीरे धीरे जब बढ़ते हैं तो ये बच्चे की कॉग्निटिव एबिलिटी को भी एनहेंस करता है. इट हेल्प्स स्टूडेंट्स टू कंस्ट्रक्ट देयर ओन नॉलेज, डेवलप स्किल्स एंड वैल्यूज, प्रोवाइडिंग देम डायरेक्ट लर्निंग एक्सपीरियंसेस. अगेन, द यूज़ ऑफ लोकल रिसोर्सेज कैन हेल्प बिल्ड स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप विद सोसाइटी एंड नेबरिंग कम्युनिटीज. अगेन वी आर टॉकिंग अबाउट इट कि जब हम लोकल रिसोर्सेज की बात करते हैं, जो हमारे आसपास हम अवेलेबल हैं, तो इससे हमारा एक रिलेशनशिप बनता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग बनती है हमारी सोसाइटी के साथ, हमारे नेबरिंग कम्युनिटी के साथ, और ये हमारे एक अच्छे समाज को बनाने के लिए बहुत ही अच्छा कदम है. इसी तरह से स्टूडेंट्स कैन कनेक्ट टू द वर्ल्ड अराउंड देम थ्रू देयर स्टडीज़ एंड वाइस वर्सा. स्टूडेंट्स कैन बिकम अवेयर ऑफ देयर इमीडिएट एनवायरनमेंट. हमारा जो अभी एनवायरनमेंट है, जैसे केरला में बाढ़ आई, उसके बारे में हम जानने की कोशिश कर सकते हैं कि क्यों ऐसा हुआ, क्या सिर्फ एनवायरनमेंट इसके लिए, क्या सिर्फ इसके लिए नेचर जिम्मेदार है या हम लोग भी इसके लिए ज़िम्मेदार हैं, तो हम इसके बारे में भी जान सकते हैं. स्टूडेंट्स कैन बी सेंसिटाइज्ड टुवर्ड्स अ कंजर्वेशन ऑफ देयर इमीडिएट एनवायरनमेंट विद सच काइंड ऑफ लाइव एग्जांपल्स लाइक फ्लड इन केरला. देन वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज एंड देयर यूजेस, देन वी विल टॉक अबाउट देम इन डिटेल ऑल्सो, एंड लेट अस सी दैट व्हाट आर द डिफरेंट रिसोर्सेज विच वी कैन यूज एंड वी कैन ऐड मोर apart from these. There are the various types of resources and their uses are, the first resource is the community resource itself. Then we have institutional resources, we have the resources in nature, we have media resources, we have technological resources, and we have the human-made resources apart from many other which may not be mentioned here but which we can add up later on. Now we'll discuss about different types of resources in some more detail.
so that we can understand that what these resources means and how these resources can be made available to our students in our day-to-day teaching learning process within the classroom. Community resources means that each person who lives in the neighboring community can be a resource for teaching AVS, that is skilled workers. अभी हमारे ये एक कहना चाहिए अजीब सा एक सिस्टम है हमारे देश का कि हम व्यक्ति की जो वैल्यू है वो उसकी पोस्ट से करते हैं, उसके पैसे से करते हैं, उसकी कपड़ों से करते हैं, लेकिन हम ये नहीं देखते कि हर व्यक्ति हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है और हर व्यक्ति में अपनी अपनी कोई ना कोई काबिलियत है, कोई ना कोई एक विशेषता है और अगर हमें वो नज़र आने लगे और हमें दिखाई देने लगे और हम उसको यूज़ करने लगे और हम उसको यूज़ कर सकते हैं अपने क्लासरूम में अपने रिसोर्स के तौर पर, तो ये एक बहुत ही अच्छा कदम होगा और इससे जो भेदभाव वाली फीलिंग है हमारे समाज में उसको भी कम करने में बहुत ही मदद मिलेगी। यहाँ पर मैं गांधी जी को बहुत अप्रिशिएट करना चाहूँगी, वो बहुत ही दूरदृष्टा थे और उन्होंने इस चीज़ को बहुत देखा और जब उन्होंने नई तालीम वाला कॉन्सेप्ट दिया तो वो कॉन्सेप्ट इसी बात को फुलफ़िल करता है कि हमारी कम्युनिटी रिसोर्सेज में हर व्यक्ति, यानी हमारी कम्युनिटी में हर व्यक्ति कोई किसी भी पोस्ट पर है, किसी भी पद पर है, किसी भी कार्य को करने वाला है, वो एक महत्वपूर्ण व्यक्ति है और उसको हम अपनी नेबरिंग कम्युनिटी के तौर पर एज ए रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं अपने टीचिंग लर्निंग ऑफ EVS में। जैसे स्किल्ड वर्कर्स, ऑल द स्किल्ड वर्कर्स लाइक ए फार्मर, ए गार्डनर, पोटर, एन आयरन स्मिथ, गोल्ड स्मिथ, लोकल हेल्थ वर्कर, लोकल पटवारी और रिवेन्यू ऑफिसर who is an expert both on maps and local history or even a carpenter can be used as a very useful resource, very powerful resource. Now you will ask how, kaise hum use kar sakte hain, kya kare? Dekhiye, hum do tarike se isko use kar sakte hain. Pehla to ye ki hum inko apne class mein le aaye, apne school mein le aaye. Dusra ye ki hum inke paas chale jaye. Lekin fir prashn uthte hai, kyun jaye bhai? हम इनसे ऐसा क्या पा सकते हैं जो हमारी टीचिंग लर्निंग में हेल्प करेगा, जो हमारे सब्जेक्ट से मैच करता होगा? बहुत ज़्यादा करेगा। जितने भी स्किल्ड वर्कर्स हैं अपने अपने एरिया के विशेषज्ञ हैं, एक्सपर्ट हैं, लाइक ए फार्मर। फार्मर हमें बता सकता है एग्रीकल्चर के बारे में, सीज़न के बारे में, टाइप्स ऑफ सॉइल्स के बारे में, खाद के बारे में, जो हमें नहीं मालूम होगा अदरवाइज़। यहाँ सिर्फ EVS ही नहीं, वो हमें मैथ्स भी पढ़ा सकते हैं, लेकिन हमें अब फिलहाल हम ही EVS को फोकस कर रहे हैं तो हम EVS की ही बात करेंगे। तो फार्मर से अगर हम एक इंटरव्यू करते हैं, इंट्रैक्शन करते हैं, या फार्मर को अगर हम बुला पाते हैं अपने क्लासरूम के अंदर और हम उनसे कहते हैं कि हमें बताइए कि किस तरीके से जो है खेती की जाती है, खेती के लिए क्या क्या तैयारी की जाती है, खेती के लिए कौन कौन से सीज़न में कौन सी खेती की जाती है, कौन सी फसलें बोई जाती हैं, उनके काटने का तरीका क्या है, उनको स्टोर करने का तरीका क्या है, तो ये हमारा EVS पढ़ाने के लिए कितना अच्छा रिसोर्स बन सकता है। इसी तरीके से गार्डनर, फार्मर तो लार्ज लेवल पर हो गया, खेतों में काम करता है, गार्डनर जो है बगीचे में काम करता है, हमारे स्कूल का माली भी हो सकता है, उससे भी हम बात कर सकते हैं, उससे इंट्रैक्शन कर सकते हैं, हम उससे बात कर सकते हैं कि कैसे जो है वो ये डिसाइड करता है कि यहाँ पर कौन सा पौधा उगना चाहिए, कौन सा पेड़ हम लगाएँ, किस तरीके से क्यारी बनाएँ, किस तरह से उसकी देखभाल करें, कब पानी देना है, कब नहीं देना है, ये सारी चीज़ें हम उसको बता सकते हैं। एक पोटर हमें सिखा सकता है, मिट्टी की क्वालिटी के बारे में बता सकता है, शेप्स एंड साइज़ के बारे में बता सकता है एंड और भी इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हमें बता सकता है। इसी तरीके से आयरन स्मिथ, गोल्ड स्मिथ अपने अपने एरिया में एक्सपर्ट्स हैं, विशेषज्ञ हैं और हम अपने विषय के अनुसार, ज़रूरत के अनुसार हम उनसे इंट्रैक्शन कर सकते हैं। तो अभी एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं और इसी को जारी रखेंगे। शिक्षार्थियों, ये चर्चा इसी तरह से जारी रहेगी और टाइप्स के बारे में हम आगे भी बात करते रहेंगे। अभी एक छोटा सा लेते हैं ब्रेक। स्वयं प्रभा, डिजिटल इंडिया, एजुकेटेड इंडिया। शिक्षकों का शिक्षा से थोड़ा और परिचय करवाने का समय, शिक्षकों का शिक्षा के नए आयामों को समझने का समय। इस ध्येय में जन विकास हो, राष्ट्र का बेहतर निर्माण हो, इसी दिशा में आपके साथ कदम दर कदम साथ देता DTH स्वयं प्रभा वाग्दा चैनल 32। शिक्षक शिक्षा प्रशिक्षण को नई दिशा देने में तत्पर वाग्दा चैनल अब DD डायरेक्ट प्लस डिश से सीधे आपके द्वार डिश TV के चैनल नंबर 2032 पर।
टीवी पर पढ़ो, ये हमने प्लेटफॉर्म नया दिया स्वयं का कि आपको घर बैठे शिक्षा पाओगे, आपके ऑनलाइन होगा ऑफलाइन भी है। भारत ने आधुनिक तकनीक के सहायता से टीचर के प्रशिक्षण करके छात्रों को अच्छी शिक्षा देने के लिए एक भरसक प्रयास किया है। मानव संसाधन मंत्रालय की नीतियों में शिक्षक शिक्षा के लिए NIOS और इग्नू का संयुक्त साझा प्रयास वाक्ता चैनल, भारतवर्ष के प्रत्येक राज्यों से सम्मानित शिक्षक शिक्षा विद्वानों की निगरानी में निर्मित उन्नत और रुचिकर दृश्य कार्यक्रम। DD के चैनल्स में डायरेक्ट टू होम चैनल्स 32 लॉन्च किए गए हैं। 32वां चैनल शिक्षक प्रशिक्षण का है। इस पर आपके कोर्स से संबंधित कार्यक्रम अर्थात चुने हुए शिक्षकों का लेक्चर प्रसारित हो रहा है। शिक्षक शिक्षा विशेषकर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए रोचक और ज्ञानवर्धक कार्यक्रमों का 24/7 प्रसारण, रोजाना नए कार्यक्रमों का प्रसारण, शिक्षकों के प्रशिक्षण को समर्पित वाग्दा चैनल 32 की निश्चित देशव्यापी पहुंच, NIOS वेबसाइट के साथ साथ स्वयं प्रभा पोर्टल, स्वयं पोर्टल और मोबाइल ऐप से भी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के कार्यक्रमों की निश्चित उपलब्धता। शिक्षक ही लिखेंगे नई परिभाषा, सार्थक समर्थ शिक्षा की भाषा। करने राहों को आलोकित करने, हम अपना दीपक स्वयं बने, हम अपना रास्ता स्वयं चुने, अपना दीपक स्वयं बने, हम अपना रास्ता स्वयं चुने। जीवन ये प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने, प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने।
शिक्षार्थियों आज हम पर्यावरण अध्ययन विषय पर बातचीत कर रहे हैं। ब्रेक के पहले हम लोगों ने बात की थी कि पर्यावरण अध्ययन में जो शिक्षण होता है उसमें संसाधनों का और सामग्री का उपयोग किस प्रकार किया जाए, इस पर विस्तार से चर्चा शुरू हुई है। और हमारे साथ डॉक्टर नीरज प्रिया हैं। आप विस्तार से आपको बता रही हैं कि किस तरह से हम अपनी टीचिंग लर्निंग प्रक्रिया को बेहतर बना सकते हैं, उसको इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, इनोवेटिव बना सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आपके आसपास के जो साधन हैं उनका उपयोग कैसे कर सकते हैं। उसी सिलसिले में जो कम्युनिटी आधारित जो संसाधन है उसके बारे में चर्चा शुरू हुई है, तो मैडम मैं चाहूँगा कि उसी चर्चा को आप आगे बढ़ाएं। धन्यवाद सर। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात कर रहे थे कम्युनिटी रिसोर्सेज की, और हम फिर से इस पर थोड़ी सी चर्चा करेंगे। जैसे अभी हमने कहा कि कम्युनिटी रिसोर्सेज का अर्थ है कि हर वो व्यक्ति या वो साधन या वो सामग्री जो हमारे आसपास हमारी कम्युनिटी में हमें अवेलेबल है, उसको हम एक रिसोर्स की तरह से किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं अपने EVS सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए। जैसे मैंने अभी बात की स्किल्ड वर्कर्स जो भी अपने एरिया में विशेषज्ञ है, अपने काम के प्रति अच्छी तरह से उसको समझ है, ऐसे व्यक्ति को अगर हम अपने स्कूल में लेकर आएँ या हम उसके पास भी जाएँ, तो उसको हम एक अच्छे रिसोर्स की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अभी मैं ब्रेक से पहले बता रही थी कि एक फार्मर यानी किसान से हम क्या सीख सकते हैं। मुझे लगता है हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसे अभी मैंने कहा, किसान अपने एरिया का विशेषज्ञ है, बहुत ज्ञाता है। हमें नहीं मालूम है उन सब चीज़ों के बारे में जो एक किसान को मालूम है। उसे पहले मालूम है कि किस तरीके से खेती करनी है, उसे मालूम है कि उसके खेत में किस तरह की फसल उग सकती है, कौन सी फसल उग सकती है, उस फसल को उगाने के लिए अच्छे बीज कहाँ से मिलेंगे, खाद कहाँ से मिलेगी, किस तरह का बीज होना चाहिए, खाद कैसा होना चाहिए, खेत को तैयार करने के लिए उस मिट्टी को कैसी क्वालिटी होनी चाहिए, मिट्टी तैयार कैसे की जाती है, बीज कैसे बोए जाते हैं। ये तो नहीं कि एक ही जगह पर सारे बीज डाल दिए। बीज डालने हैं, मान लीजिए गन्ना ही है, गन्ना अगर आपने कभी देखा हो तो एक जगह पर नहीं होता, उसको बोने के लिए हमें थोड़ा सा एक एक पौड़ी का डिस्टेंस रखना होता है। तो किसान इन बातों को जानता है। जब हम किसान से इस तरह का इंटरेक्शन करें, हम इससे बातचीत करें, तो हम अपने सब्जेक्ट से संबंधित बहुत सारी जानकारी उससे ले सकते हैं। इसमें जैसे एक आपने बताया खाद के बारे में, जी सर, अब अगर यूरिया उसको पता नहीं है कि किस मात्रा में डालना है, जी सर, तो फायदे की जगह नुकसान हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, अगर मैं इसको एक और छोटे से उदाहरण से लेकर आपकी बात को सर सहमत कर सकती हूँ। घर में माँ खाना बनाती है, सब्जी बनाती है, नमक मिर्च मसाले हल्दी कितनी डालनी है उसको मालूम होता है। अगर नमक ज़्यादा हो जाए तो स्वाद बेकार हो जाता है, सब्जी ख़राब हो जाती है। घी ज़्यादा हो गया या कोई और मसाला ज़्यादा हो गया तो वो बेकार हो सकती है सब्ज़ी या बेस्वाद हो सकती है। यही बात लागू होती है किसान के ऊपर भी। अगर खेती कर रहा है, उसको नहीं मालूम कौन सी खाद डालनी है, कितनी मात्रा में डालनी है, कौन सा बीज डालना है, कितनी दूरी पर डालना है, कौन सी फसल किस मौसम में बोई जाएगी, कितना पानी देना चाहिए, कब देना चाहिए, कितनी देर जो है वो फसल कितना समय लेगी, तो ये सारी चीज़ें अगर उसे जानकारी नहीं है तो वो अच्छी तरीके से खेती नहीं कर सकता। तो ये सारी बातें हम अपने बच्चों को समझाने के लिए एक किसान से उसका साक्षात्कार करवा सकते हैं, अपने क्लास में उसको बुला सकते हैं। हम खुद भी, अगर आसपास हमारे कोई किसान हैं तो हम स्वयं भी जा सकते हैं। गांव में तो आसान है ये चीज़ें, क्योंकि ज़्यादातर के घरों में भी किसान करने वाले लोग हैं, किसानी करने वाले लोग हैं, लेकिन शहरों के लिए थोड़ी सी दिक्कतें हो सकती हैं। तो उसके लिए हम कोई और तरीका, आजकल तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी है, उस माध्यम का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हम किसी का इंटरव्यू रिकॉर्ड करके भी सुना सकते हैं, या हम अपने साधन के द्वारा किसी किसान को अपने यहाँ पर बुला सकते हैं, इनवाइट कर सकते हैं एज ए रिसोर्स पर्सन। इसी तरीके से एक गार्डनर की हम बात कर रहे थे, माली की बात कर रहे थे। मुझे लगता है कि अगर स्कूल में गार्डन है तो माली भी ज़रूर होगा, और नहीं है तो हमारे टीचर्स हेल्प करते होंगे, कोई और हेल्प करता होगा, तो हम उनसे भी हेल्प ले सकते हैं, उनसे भी बातचीत कर सकते हैं। वो हमें बता सकते हैं कि पौधे कितने प्रकार के होते हैं, इंडोर आउटडोर प्लांट्स कौन से होते हैं, कौन से पौधे फूल वाले हैं, कौन से फल वाले हैं, कौन से बिना
फल फूल वाले हैं, सिर्फ पत्तियों वाले हैं, कौन से सजावट के हैं, कौन से ऑर्नामेंट वाले हैं, हम उनको बुला, हम उनसे बातचीत कर सकते हैं। अपने बच्चों के लिए हम जो है उन्हें माली को अपने पास बुला सकते हैं, या हम खुद माली के पास अपने स्टूडेंट्स को या अपने बच्चों को लेकर जा सकते हैं, उनसे इंटरेक्शन कर सकते हैं, उनसे सीख सकते हैं, और हम खुद भी अपना एक गार्डन तैयार कर सकते हैं। मैंने, मुझे याद है आज से बहुत साल पहले एक कॉलेज में ये DL.ED कोर्स ही सर करवाया जा रहा था, और वहाँ पर टीचर्स ने खुद स्कूल के अंदर अपना गार्डन तैयार किया था, और खुद वो फावड़ा भी चलाते थे। अब आप सोच सकते हैं कि टीचर इतनी मेहनत कर रहा है तो बच्चे क्यों नहीं इंटरेस्ट लेंगे। तो बच्चे भी ये चीज़ जानेंगे, सीखेंगे, और वो भी ये देखेंगे कि किस तरीके से गार्डन तैयार किया जाता है। और मुझे लगता है कि बहुत अच्छा रिसोर्स है ये EVS को पढ़ाने का। अभी एक उदाहरण TV में आ रहा था मैडम कि एक गांव का ही स्कूल था जी सर, हरियाणा का शायद उदाहरण है, जहाँ पे खेलने के लिए फील्ड नहीं था। अच्छा अच्छा, तो बच्चे बहुत ही वहाँ पे प्रतिभाशाली थे, वे चाहते थे कि वो फुटबॉल खेलें जी, उनकी रुचि थी उसमें जी, जी, जी। लेकिन मैदान नहीं था जी, लेकिन संकल्प शक्ति इतनी मजबूत थी कि उन लोगों ने एकदम पथरीले जमीन को अच्छा, अपनी मेहनत से सारे बच्चों ने मिलकर और उसको फील्ड बनाया। बहुत ही बढ़िया। और उसके बाद वहाँ से कई सारे अच्छे खिलाड़ी निकले। बहुत। तो ये ऐसा एक उदाहरण है जी सर, कि स्कूल को केवल ये नहीं समझें कि किताब तक है स्कूल। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही सही बात आपने कही सर। अक्सर हम यही सोचते हैं कि सिर्फ किताबी पढ़ाई और किताबी ज्ञान ही ज्ञान है और बाकी सब बातें बेकार हैं, ऐसा नहीं है। हम अपने आसपास की कम्युनिटी से, अपने आसपास के लोगों से बहुत कुछ सीख सकते हैं। हमारे घर में जो लोग काम करने के लिए आते हैं या जो हमें सुविधाएं दे प्रदान करते हैं अपने घर के आसपास या हमारे जीवन को जीने के लिए, उनसे भी हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, उनसे हम बहुत कुछ जान सकते हैं, और उनसे वो सारी जानकारी लेकर हम अपने विषय को, जिसका नाम ही है पर्यावरण संसाधन, उसको एनरिच कर सकते हैं, उसको और इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। जैसे मैडम संगीत शिक्षक होते हैं जी सर, उनकी कितनी बड़ी भूमिका है। अगर ऊपर वाले ने किसी को अच्छा गला दिया है जी सर, तो आजकल कितनी प्रतिभाएं निकल के आ रही हैं। बिल्कुल, उसको बिल्कुल। करियर बना रहे हैं लोग। बिल्कुल बिल्कुल, आजकल तो छोटे छोटे बच्चे सर इतने सारे कार्यक्रमों में आते हैं, और आपने TV के डिफरेंट चैनल्स पर भी देखा होगा, बहुत अच्छे कार्यक्रम है और बच्चों की प्रतिभा बहुत निखर कर आती है। डांस प्रोग्राम, बिल्कुल, बहुत सारी चीजें। बिल्कुल, तो इसी तरीके से ये जो हमारे स्किल्ड वर्कर्स हैं, ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा संसाधन हो सकते हैं। जैसे मैंने कहा पॉटर एंड आयरन स्मिथ, गोल्ड स्मिथ, लोकल हेल्थ वर्कर। अब लोकल हेल्थ वर्कर, अभी देखिए कि कई तरह की बीमारियां हैं जो एक सीज़न के दौरान फैलती है, और इसके लिए जो हमारे लोकल हेल्थ वर्कर हैं उनसे हम हेल्प ले सकते हैं, वो हमें अवेयर कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं, वो डिफरेंट अवेयरनेस प्रोग्राम्स चला सकते हैं, हेल्थ कैंप्स ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, और हमें इन बीमारियों से बचने के लिए, बीमारी हो गई उसका इलाज तो है ही, लेकिन इन बीमारियों से बचा कैसे जाए, इसके बारे में वो हमें अवेयर कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं, ताकि हमें वो बीमारियाँ हों ही नहीं, और हो जाएँ तो फिर हमारा इलाज कैसे हो, ये भी हमें बता सकते हैं। इसी तरीके से लोकल पटवारी या रिवेन्यू ऑफिसर। अब देखिए, जो शहर के बच्चे हैं वो तो रिवेन्यू ऑफिसर के नाम से थोड़ा बहुत परिचित होंगे, हो सकता है नहीं भी हों, लेकिन जो गांव के बच्चे हैं, ग्रामीण बच्चे हैं, वो पटवारी के नाम से ज़रूर फेमस होंगे। और ये एक ऐसा शख्स होता है, एक ऐसा व्यक्ति होता है ऑफिसर ये, जिसको मैप्स रीडिंग में बहुत एक्सपर्ट होता है और लोकल हिस्ट्री की उसको बहुत समझ होती है। कोई भी आप जानकारी लोकल लेवल की लेना चाहते हैं तो आप उनसे जाकर उनके पास ले सकते हैं, उनके पास पूरे इस तरह के रिकॉर्ड्स होते हैं। और अगर बहुत पुराने ज़माने के लोग भी कोई अगर जानकारी लेना चाहते हैं तो वो इन व्यक्तियों के पास जाकर ये जानकारी ले सकते हैं। मैप रीडिंग EVS में तो बहुत इम्पोर्टेंट है, मैप कैसे बनाया जाए ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है, सही मैप। अब गलत मैप भी बना देते हैं लोग, और मैप पता चले कि हमने कहीं का बनाना था और बना कहीं और का दिया, या उसमें कोई खास इन्फॉर्मेशन छोड़ दी, तो ये लोग जो हैं अपने विषय के विशेषज्ञ तो होते हैं, और इनसे हम इन चीज़ों की हेल्प ले सकते हैं। इसी तरीके से ये भी लगता है मैडम कि अगर बच्चा तरह तरह के लोगों से मिलता है, बिल्कुल, तो कितनी आसानी से कितना ज्ञान ले सकता है। सिर्फ ज्ञान ही नहीं ले सकता सर, उसकी झिझक खुलती है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है और उसका ज्ञान बढ़ता है। सर, मैं एक ऐसे शख्स को जानती हूँ जो 8th पास था क्लास के हिसाब से, तो जो पढ़ाई है, लेकिन घूम घूम कर इतने लोगों से उनका इंटरेक्शन हुआ, इतने लोगों से उन्होंने बातचीत की, कि आज उनका ज्ञान का मुकाबला, उनकी जो नॉलेज है उसका मुकाबला हम भी नहीं कर पाते, हम भी नहीं कर सकते, तो इतना ज्ञान उन्होंने बटोरा है। तो इन लोगों से हमें इतना ज्ञान मिल सकता है, इतनी जानकारी मिल सकती है, और रेलेवेंट जानकारी और फैक्चुअल जानकारी,
ये नहीं कि बेकार की जानकारी या ऐसी जो हमारे किसी काम नहीं है या गलत जानकारी, ऐसा नहीं. फैक्ट्स यानी तथ्य हमें पता चलते हैं, जो सही जानकारी है वो हमें पता चलती है, इन्हीं से पता चलते हैं. और बाकी लोग अगर कोई बताते हैं तो लेमन की तरह होते हैं, उनसे हम उनको रिसोर्स की तरह नहीं यूज़ कर सकते और ना ही हम उन्हें रिसोर्स कह सकते हैं. इसी तरीके से एक कारपेंटर जो डिफरेंट मटेरियल बनाते हैं, लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, लकड़ी की क्वालिटी, अब किस लकड़ी का क्या फर्नीचर बन सकता है, कौन सी लकड़ी कहाँ पर इस्तेमाल हो सकती है, कितनी मात्रा में करनी है, उसकी लंबाई चौड़ाई गहराई कितनी होनी चाहिए, उसको कैसे काटा जाए, कैसे बनाया जाए, उसकी पॉलिशिंग कैसे की जाए, पॉलिशिंग के लिए कौन सा मटेरियल यूज़ किया जाए, तो ये कारपेंटर हमें बड़े अच्छे तरीके से बता सकता है और वो हमें ये चीज़ें जानकारी दे सकता है. और हम अपने फिर घरों में, हम टीचर चाहे तो एक एक्टिविटी भी दे सकती है बच्चे को कि आप ये जानिए अपने घर के आसपास या क्लासरूम में ही कि अच्छा बताइए इसमें से कौन सा काम कारपेंटर का है, कौन सा जो है आयरन स्मिथ का है, कौन सा गार्डनर का है, या और इस तरह के कोई और लोग जो भी स्किल्ड वर्कर्स हैं जिन्होंने उनकी हेल्प करी है. फॉर एग्जांपल ब्लैक बोर्ड ही सर हम ले सकते हैं, ब्लैक बोर्ड किसने बनाया होगा, डेस्क चेयर किसने बनाई होंगी, कहाँ से आई, कैसे हमें अवेलेबल मिली, मान लीजिए दरी ही है तो दरी किसने बुनी होगी. तो ये चीज़ें हम इसी तरीके से प्रश्न, छोटे छोटे प्रश्न पूछकर हम बच्चों की क्यूरियोसिटी बढ़ा सकते हैं, उनकी एबिलिटी थिंकिंग पावर को बढ़ा सकते हैं, उन्हें सोचने पर मजबूर कर सकते हैं, उन्हें अपने लोकल जो स्किल वर्कर्स हैं उनके प्रति एक सहानुभूति, एक कॉपरेशन, एक रिलेशनशिप क्रिएट कर सकते हैं, जिससे जैसे मैंने पहले भी कहा कि समाज में जो भेदभाव ऊंच नीच की भावना है उसको भी कम करने में बहुत ही सहायता मिल सकती है. तो मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छा संसाधन है कम्युनिटी रिसोर्सेज, जो सिर्फ एक रिसोर्स ही नहीं है, हमारे समाज को बदलने के लिए और हमारे समाज को एक अच्छी दिशा में ले जाने के लिए बहुत ही यूज़फुल रिसोर्स है. तो मुझे लगता है कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रिसोर्स है ये, सिर्फ इसी सब्जेक्ट के लिए नहीं, इसी विषय के लिए नहीं, बल्कि देश और समाज के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण. और केवल ईवीएस के लिए नहीं, सारे विषयों के लिए. जी बिल्कुल, विषय जैसे मैंने पहले भी कहा कि फार्मर जो है वो बता सकता है, गणित भी पढ़ा सकता है कि कितनी दूरी पर आपने क्या लगाना है. तो बीज की दूरी दो, अगर बीज हमें डालने या गन्ने का दो पोरी हमने बोनी है तो कितना दूरी हमें रख सकता है. तो हमें ये चीज़ें भी, और उसमें जो व्हील यूज़ हो रही है या जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ हो रहे हैं वो कैसे बनते हैं, कहाँ से आते हैं, तो ये हम एक उदाहरण देकर उनको समझा सकते हैं. तो ये एक पार्ट था ईवीएस का. इसके अलावा ईवीएस में सिर्फ यही लोग नहीं आते हैं स्किल वर्कर्स, हमारे जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो हमारे ग्राम पंचायत है, जो हमारी अगर शहरों में देखें तो नगर निगम है, यहाँ पर भी हम बहुत लोगों से इंटरेक्शन कर सकते हैं, इनसे मदद ले सकते हैं, इनको भी हम एज ए रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर बच्चों को विज़िट करा सकते हैं. पंचायत के पास जाना थोड़ा सा ज़्यादा आसान होता है क्योंकि उनका कनेक्शन, उनकी डिस्टेंस कम होता है. शहरों में नगर निगम के प्रति भी हम जो है बच्चों को अवेयर करा सकते हैं, वहाँ ले जा सकते हैं या वहाँ से किसी व्यक्ति को बुलाकर अपने स्टूडेंट्स को अवेयर करा सकते हैं. इसके अलावा हमारा जो कम्युनिटी रिसोर्सेज में और जो रिसोर्सेज आते हैं वो जैसे हमारे ग्रैंड पेरेंट, हमारे पेरेंट, ग्रैंड पेरेंट, पेरेंट भी एक बहुत ही अच्छा, हम रिसोर्स कहें हम इनको या ना कहें, ये एक प्रश्न उठता है. ये हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं तो रिसोर्स कैसे हुए, कब हम इनको रिसोर्स कहें, जब हमें ये कहानियाँ सुनाते हैं, हमें जानकारियाँ देते हैं, अपने लाइफ के एक्सपीरियंसेस हमसे शेयर करते हैं. हम उस ज़माने में नहीं थे जब वो थे, उनके ज़माने में क्या होता था, कैसे होता था, जब ये चीज़ें हमें बताते हैं और ये चीज़ों को हम कोरिलेट करते हैं आज के एनवायरनमेंट से, आज के समय से, आज जो हमारे पास है या हो रहा है उससे हम जब हमें से कोरिलेट बनते हैं तो वो हमारे लिए एक संसाधन बन जाते हैं, हमारे लिए एक रिसोर्स बन जाते हैं. हमारे घेरे ग्रैंड पेरेंट्स तो बहुत हमारे लिए एक रिसोर्सेज होते हैं, उनके पास कितना खजाना है, कितना भंडार है, उनका कितना बड़ा अनुभव का एक पिटारा है जिसमें से वो हमारे लिए बहुत सारे सामग्री निकाल कर ला सकते हैं. वो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उस समय नहीं थी, आज हैं, जैसे टीवी, कंप्यूटर, फ़ोन उस समय नहीं थे. तो वो लोग कैसे काम करते थे, क्या करते थे, किस संसाधनों का प्रयोग करते थे अपनी लाइफ को चलाने के लिए, वो संसाधन कैसे काम करते थे वो हमें बता सकते हैं, हम खुद भी उनका इस्तेमाल करना सीख सकते हैं. तो ग्रैंड पेरेंट्स, छोटी छोटी स्टोरियाँ, अब पहले तो नाना नानी, दादा दादी बहुत ही महत्वपूर्ण होते थे और बच्चों को कहानियाँ सुनाने के लिए कहानियों का भंडार उनके पास होता था, बहुत ही अच्छा सोर्स ऑफ रिसोर्स वो होते थे ग्रैंड पेरेंट्स. अभी भी हम उनको यूज़ कर सकते हैं और करते हैं. बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर ग्रैंड पेरेंट डेज मनाया जाता है, तो वहाँ पर ग्रैंड पेरेंट्स की इम्पोर्टेंस को इनक्रीज़ करने के लिए इस तरह की एक्टिविटी करी जाती है, ग्रैंड पेरेंट्स के अनुभवों को
इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी मैं एक जगह पढ़ रही थी, एक सर फेसबुक पे मैं कहीं पर ये पढ़ रही थी कि एक लोकेलिटी में अब जो मॉडर्न लोकेलिटीज़ बन रही हैं आप देख रहे हैं उनमें फ्लोर्स हैं, फ्लैट्स हैं, आपस में लोग एक दूसरे को नहीं जानते हैं, पार्कों में जाते हैं, बड़े बड़े पार्क हैं लेकिन वो अलग अलग बैठ के कार्य करते हैं। तो वहाँ पर कुछ लोगों ने सोचा कि क्या ऐसा कुछ किया जाए कि लोग आपस में मिल सकें, जुल सकें, कुछ एक दूसरे के अनुभवों का लाभ ले सकें। खासतौर पर ये विचार इसलिए आया कि ओल्ड एज के लोग जो अकेला महसूस करते हैं, जिनके पास अब अपनी जनरेशन के लोग कम हैं या हैं तो वो इतने बूढ़े हैं, लाचार हैं कि वो अपनी हेल्प अपने आप नहीं कर सकते, अपने आप को अकेला महसूस करते हैं। सिर्फ ग्रैंड पेरेंट्स ही हमारी हेल्प नहीं कर सकते, हमारी जनरेशन भी सर उनकी हेल्प कैसे कर सकती है। तो उस लोकेलिटी में एक बड़ा अच्छा मुहिम उन्होंने छेड़ी और चलाई। उसमें उन्होंने किया कि पार्क में जब सब लोग मिलते थे तो एक बीच की पीढ़ी ने ये कार्य किया कि छोटी जो यंग जनरेशन थी, यंगेस्ट जनरेशन थी, उनके लोगों को बुलाया और एक जगह इकट्ठा करने के लिए कहा कि आप इकट्ठे होइए। फिर ओल्ड जनरेशन को बुलाया, उनके लोगों को बुलाकर उनसे इंट्रैक्शन किया, कई विषयों पर इंट्रैक्शन किया, कई विषयों पर उन्होंने छांटे कि किस किस टॉपिक पर हम बात कर सकते हैं, उनके अनुभवों को हम सुन सकते हैं, क्या हम उनसे ले सकते हैं जो उनके पास है हमारे पास नहीं है। इस भागदौड़ की ज़िंदगी में, इस मैटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में हमारे पास जो नहीं है, क्योंकि हम सब अपने आप को कहीं ना कहीं बहुत अकेला महसूस करते हैं, तो ग्रैंड पेरेंट लेवल के जो ओल्ड एज लोग थे उनको बुलाया गया, उनसे यंग जनरेशन के इंट्रैक्शन किया गया, उनसे बातचीत की गई, उनसे बहुत सारे चीज़ें बनाने के लिए सीखी गई। अब जो बीच की पीढ़ी है उसकी जो औरतें हैं उन्होंने कहा कि ओल्ड एज लेडीज़ से कि आप मुझे ये बनाना सिखाइए, भाई मुझे अचार ये नहीं आता, मुझे ये क्रोशे का काम नहीं आता, मुझे ये सिलाई का काम नहीं आता, मुझे बुनाई नहीं आती, या मैं ये करना चाहती हूँ, सीखना चाहती हूँ, आप बहुत अच्छा बनाती हैं। मैं उसने कहा कि भाई मेरी मदर इन लॉ बहुत अच्छा बनाती हैं, मेरी मदर, तो उन्होंने सीखा। इस तरह से धीरे धीरे करते करते आज सर हाल ये है उस लोकेलिटी का कि एक बहुत बड़ा परिवार बना है। आज वहाँ कोई अकेला नहीं है, कोई अपने आप को अकेला महसूस नहीं करता, कोई भी किसी के पास जाकर कभी भी कुछ भी सीखने की इच्छा रख सकता है। तो ग्रैंड पेरेंट्स ओल्ड एज लोगों की नॉलेज को कितने इफ़ेक्टिव तरीके से जो है वहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है, बहुत ही अच्छे तरीके से। तो कुछ स्कूल ग्रैंड पेरेंट डे मनाते हैं लेकिन वो एक दिन के लिए होता है, लेकिन इस तरह की एक्टिविटीज़ भी दी जा सकती हैं टीचर के द्वारा कि ग्रैंड पेरेंट्स से इंट्रैक्शन करिए, उनके बारे में जानिए, उनके नॉलेज को सीख कर आइए, या उनसे इंटरव्यू। एक बच्चे को मैडम यही दिया गया था होमवर्क जी कि उसने गर्मियों की छुट्टियों में कि 5 बुजुर्गों के पास जाइए जी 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 और एक क्वेश्चनर बना के जी और उनसे बातचीत कीजिए। बिल्कुल, तो बच्चे को इतनी हिचक हो रही थी कि उनके पास जाके पूछे क्या, बिल्कुल मतलब एक दूसरे अजीबो कशमकश में था वो, कशमकश कि प्रश्न क्या पूछे उनसे, ये नहीं पता लग रहा था उसको क्योंकि आदत नहीं रही जी, तो इंटरेक्शन नहीं है, रेगुलर इंटरेक्शन नहीं रहा। और जब से मतलब ये नया सिस्टम शुरू हुआ है अकेले अकेले रहने का, तो तब से ये कम्युनिकेशन गैप आया है और इंटर रिलेशनशिप वीक हुए हैं। उसको फिर से रिस्टैब्लिश करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे टीचर्स, हमारे एजुकेशन सिस्टम उन चीज़ों को दोबारा से लेकर आएँ, और हम ग्रैंड पेरेंट, पेरेंट एंड नेक्स्ट रिटायर्ड प्रोफेशनल्स, नॉट ओनली ग्रैंड पेरेंट, हमारे ग्रैंड पेरेंट भी रिटायर्ड हो सकते हैं, एंड रिटायर्ड प्रोफेशनल्स अपार्ट फ्रॉम अवर फैमिली मेम्बर्स वी कैन ऑल्सो टेक द बेनिफिट फ्रॉम दैम। जैसे मैं जानती हूँ कि बहुत सारी जगह तो वैकेंसीज भी निकलती हैं कि भाई अकाउंटेंट हैं तो आप अपनी सर्विसेज का हमें लाभ दीजिए, बैंकर हैं तो आप हमें अपनी सर्विसेज का लाभ दीजिए, हमें सिखाइए। अब आप ही देखिए कि हम बहुत सारी नई टेक्नोलॉजी है इस तरह की आ रही है, नई चीज़ें, मैं बैंक में जाती हूँ मुझे फॉर्म भरना नहीं आता, तो मैं अपने आसपास अगर कोई इस तरह का व्यक्ति है जो रिटायर्ड है बैंक से, मुझसे हेल्प ले सकती हूँ, उनसे सीख सकती हूँ। कोई और पुलिस मैन है, डिफेंस पर्सनल है, मैं अपने हम देखते हैं कि अपने देश में ही और अपने आसपास भी हम देखते हैं कि लोगों को ट्रैफिक रूल्स के बारे में ज़्यादा समझ नहीं है या समझकर समझना नहीं चाहते, तो हम ऐसे व्यक्ति को बुला सकते हैं जो उन्हें इन चीज़ों के बारे में अवेयर कराए, उन्हें बताए कि ट्रैफिक रूल्स क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं, किस तरीके से उनको फॉलो करना चाहिए, उनको फॉलो करने से क्या बेनिफिट्स। और जब हम आके बार बार ये चीज़ें बच्चों को बताएंगे, समझाएंगे, तो उससे एक बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रोल प्ले होता है बच्चे के माइंड में, उसकी लाइफ में। और ये इस टीचर, इस सब्जेक्ट के अंदर हम उसको जोड़ सकते हैं, सब्जेक्ट के साथ हम उसको जोड़कर, उनके टॉपिक के साथ जोड़कर भी हम उसे कर सकते हैं। इसी में एक ही उदाहरण और याद आ रहा है कि
पार्क में मैंने देखा कि एक बुजुर्ग हैं 60+, वो योगा सिखा रहे हैं। हाँ, अब पहले उन्होंने सीखा होगा, ट्रेनिंग ली थी प्रॉपर उन्होंने। अच्छा, तो अब उनको लगा कि हम अपना ज्ञान और लोगों में क्यों न बांटें। और ये फ्री सर्विस देते हैं सर, ऐसा नहीं कि इसके लिए वो चार्ज करते हैं। और बड़ा खुशी होती है उनको भी, क्योंकि एक तो अब वो अपने कार्य से रिटायर्ड हो चुके हैं, तो उनको भी कुछ बिजी रहने के लिए चाहिए, और उनके पास जो इतना ज्ञान का भंडार है वो उन तक ही सीमित ना रहे, औरों तक भी पहुंचे। और हमारी अगर यंग जनरेशन तक वो सब पहुंचता है तो मुझे लगता है कि इससे बढ़िया बात कोई नहीं हो सकती, क्योंकि यंग जनरेशन से ही शुरुआत करनी है हमने हर चीज़ों की। और अगर वो हर चीज़ को समझ लेंगे, रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने लगेंगे, तो मुझे लगता है कि काफ़ी सारी समस्याएँ जो अभी हम देखते हैं सड़कों पर देखते हैं, इस तरह की रोड रेज की प्रॉब्लम्स देखते हैं, तो ये आपके उसमें ऑब्जेक्टिव में एक देख रहा था वैल्यूज़ की बात आप कर रही थी। बिल्कुल बिल्कुल। तो मुझे तो लगता है कि हमारे समय में पिछली पीढ़ी सब कुछ सिखा देती थी। बिल्कुल, क्योंकि बच्चे नाना दादी के साथ, नाना नानी दादा दादी के साथ रहते थे, तो ये वैल्यूज अपने आप उनमें आ जाती थी। लेकिन अभी क्योंकि इस तरह का सिस्टम थोड़ा सा कमजोर हुआ है, तो लेकिन अगर ठीक है हमारे नाना नानी दादा दादी नहीं है पार्क में, हमें किसी दूसरे के नाना नानी दादा दादी मिलते हैं, तो हम उनसे भी लाभ ले सकते हैं। हमारे आसपास जो रिटायर्ड लोग हैं उनसे भी हम लाभ ले सकते हैं, पोस्ट ऑफिस कैसे कार्य करता है या पुलिसमैन कैसे। हम सोचते हैं कि पुलिसमैन जो है अपना काम ढंग से नहीं करता, लेकिन क्या हमने कभी किसी से पूछा है कि उसको क्या दिक्कतें हैं, क्या परेशानियां हैं। अभी मैं ऑटो में आ रही थी तो मैंने ऑटो वाला मेरे से बात कर रहा था, वो अपनी परेशानियां बता रहा था। लेकिन हम अक्सर क्या गलती करते हैं कि हम सिर्फ एक पहलू देखते हैं, हम सिक्के का एक पहलू देख के हम इमेज बना लेते हैं कि ये व्यक्ति ख़राब है, लेकिन हम दूसरा पहलू तो देखते ही नहीं है, वो कितनी परेशानियों में घिरकर हमारे लिए कार्य करते हैं। जैसे अगर हम पुलिसमैन की ही बात करें, तो जब हम त्यौहार सेलिब्रेट कर रहे होते हैं या हमारे जो सेना के लोग हैं वो हमारे लिए दिन रात खड़े होते हैं सड़कों पर, और हम अपने घरों में आराम से रहते हैं, क्या हमने कभी सोचा है कि हम उनकी हेल्प करें, या कभी हम उनसे पूछ लें कि आप कैसे हैं, क्या आपको हमारी हेल्प की कोई ज़रूरत है। कितना खुशी होगी उन्हें अगर हम ये चीज़ पूछें। तो हम एज ए टीचर ये चीज़ें करवा सकते हैं, अपने बच्चों को प्रमोट कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं इन चीज़ों को करने के लिए। और ये तभी होगा जब हम इंटरेक्शन करेंगे, ये तभी होगा जब हम उनसे, जो ये लोग हैं जिनके अभी हम बात कर रहे हैं, हम उनके साथ फेस टू फेस बात करेंगे, उनसे बेझिझक हम उनसे बात करेंगे। उससे मैडम जो पहले ज्ञान की परंपरा थी जिसको वाचिक परंपरा कहते थे, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होता रहता था ज्ञान, बिल्कुल होता रहता था। जी हाँ, तो बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है। बिल्कुल, लेकिन अभी थोड़ा सा कमज़ोर हुआ है, लेकिन हमारे टीचर और हमारे इंस्टीट्यूशंस और हमारी एजुकेशन सिस्टम उसको रिबिल्ड करने में हेल्प कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि EVS एक सबसे अच्छा सा माध्यम है, सब्जेक्ट है, विषय है, जो इसमें बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले करता है, जीवन से जुड़ा हुआ विषय है। बिल्कुल, जीवन से जुड़ा हुआ विषय है, हर पल हर जगह हम EVS तो देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं और कर रहे हैं सर, तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिसोर्स है। और तो अभी एक हम छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं शिक्षार्थियों, ये चर्चा जारी रहेगी इसी तरह से, और जितने भी इसके एस्पेक्ट्स हैं, जितने टाइप्स हैं, उस पर भी हम बातचीत करेंगे। अभी एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्वयं प्रभा, डिजिटल इंडिया, एजुकेटेड इंडिया। शिक्षकों का शिक्षा से थोड़ा और परिचय करवाने का समय, शिक्षकों का शिक्षा के नए आयामों को समझने का समय। इस ध्येय में जन विकास हो, राष्ट्र का बेहतर निर्माण हो, इसी दिशा में आपके साथ कदम दर कदम साथ देता DTH स्वयं प्रभा वाग्दा चैनल 32। शिक्षक शिक्षा प्रशिक्षण को नई दिशा देने में तत्पर वाग्दा चैनल, अब DD डायरेक्ट प्लस डिश से सीधे आपके द्वार डिश TV के चैनल नंबर 2032 पर। टीवी पर पढ़ो, ये हमने प्लेटफॉर्म नया दिया स्वयं का, कि आपको घर बैठे शिक्षा पाओगे, आपके ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन भी है। भारत ने आधुनिक तकनीक के सहायता से टीचर के प्रशिक्षण करके छात्रों को अच्छी शिक्षा देने के लिए एक भरसक प्रयास किया है। मानव संसाधन मंत्रालय की नीतियों में शिक्षक शिक्षा के लिए NIOS और इग्नू का संयुक्त साझा प्रयास वाग्दा चैनल,
भारतवर्ष के प्रत्येक राज्यों से सम्मानित शिक्षक शिक्षा विद्वानों की निगरानी में निर्मित उन्नत और रुचिकर दृश्य कार्यक्रम डीडी के चैनल्स में डायरेक्ट टू होम चैनल्स 32 लॉन्च किए गए हैं। 32वां चैनल शिक्षक प्रशिक्षण का है। इस पर आपके कोर्स से संबंधित कार्यक्रम अर्थात चुने हुए शिक्षकों का लेक्चर प्रसारित हो रहा है। शिक्षक शिक्षा विशेषकर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए रोचक और ज्ञानवर्धक कार्यक्रमों का 24/7 प्रसारण, रोजाना नए कार्यक्रमों का प्रसारण, शिक्षकों के प्रशिक्षण को समर्पित वाग्दा चैनल 32 की निश्चित देशव्यापी पहुंच, NIOS वेबसाइट के साथ साथ स्वयं प्रभा पोर्टल, स्वयं पोर्टल और मोबाइल ऐप से भी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के कार्यक्रमों की निश्चित उपलब्धता। शिक्षक ही लिखेंगे नई परिभाषा, सार्थक समर्थ शिक्षा की भाषा। प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने हम अपना दीपक स्वयं बने हम अपना रास्ता स्वयं चुने जीवन ये प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने Bye.
शिक्षार्थियों, हम ब्रेक के पहले बातचीत कर रहे थे टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज के बारे में, पर्यावरण अध्ययन में किस तरह से रिसोर्सेज का प्रयोग किया जाए, और कम्युनिटी रिसोर्सेज के बारे में हमने डिटेल में बात की। हमारे साथ नीरज प्रिया हैं और आप बता रही हैं किस तरह से संसाधनों का अगर सही तरह से उपयोग किया जाए तो टीचिंग को बेहतर बनाया जा सकता है, इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता है। तो मैडम, मैं चाहूँगा कि शिक्षक किस तरह से एक रिसोर्स हो सकता है, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग समझते हैं कि, या शिक्षक भी ये समझते हैं कि हम बाहर के रिसोर्सेज को देख लें, बाहर क्या है जी। और ये नहीं समझते कि सबसे बड़े रिसोर्स वो खुद हैं जी, तो उसके बारे में क्या कहना चाहिए। बिल्कुल सही आपने कहा सर कि शिक्षक अपने आप में एक बहुत अच्छा संसाधन है। अगर मेरे पास कुछ भी नहीं है तब भी ऐसा कुछ है जिसको मैं अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकती हूँ, समझाने के लिए इस्तेमाल कर सकती हूँ। और सबसे बड़ा है मेरे जेस्चर्स, मेरे हाव भाव, मेरी बॉडी लैंग्वेज, जिसको मैं एक संसाधन के रूप में इस्तेमाल कर सकती हूँ। मुझे बताना है कुछ, मान लीजिए फुटबॉल, तो मैं अपनी बॉडी लैंग्वेज को इस्तेमाल कर सकती हूँ, मैं अपनी आई मूवमेंट को इस्तेमाल कर सकती हूँ, मैं अपनी भाषा या अपनी आवाज़ के उतार चढ़ाव को एक रिसोर्स के तौर पर इस्तेमाल कर सकती हूँ। मैं अपने जो मेरे पास मेरे अनुभव हैं उनको शेयर करके मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ पढ़ाने के लिए, AVS सब्जेक्ट या कोई भी और सब्जेक्ट अगर मैं पढ़ाती हूँ तो उसको भी मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ। या मेरे पास कागज ही है, कुछ नहीं है, चलिए मैंने कागज़ का ही इस्तेमाल किया, या मेरे चश्मे का भी इस्तेमाल मैं कर सकती हूँ कि मैंने चश्मा है मेरे पास। तो मैं अपने पास जो भी अवेलेबल मेरे पास अपनी पर्सनल चीज़ें हैं, मैं मेरी खुद की बॉडी लैंग्वेज भी, मैं खुद अपने आप भी वो एक रिसोर्स के तौर पर सर ज्ञान को भी किया सकते। जो शिक्षक का जो ज्ञान भंडार बिल्कुल है। बिल्कुल, मेरा जो मैंने अब कहा कि मेरे अनुभव, मेरे व्यक्तिगत अनुभव या मेरा जो पढ़ा लिखा अब तक है, जो मेरा अपना ज्ञान है, उसको भी मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ। या मैं जो भी जानती हूँ, या मैं जो मेरे अड़ोस पड़ोस में है, जो मेरे आस पास है, जो मेरे स्कूल के अनुभव हैं, जो मेरे घर के अनुभव हैं, जो मेरे अड़ोस पड़ोस के अनुभव हैं, उनको भी मैं कोरिलेट कर सकती हूँ, एग्जाम्पल के तौर पर इस्तेमाल कर सकती हूँ और यहाँ पर दे सकती हूँ। सिर्फ मैं ही नहीं, मैं स्वयं टीचर ही नहीं, मेरे सह शिक्षक भी एक रिसोर्स के तौर पर मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ। ज़रूरी नहीं कि वो मेरे विषय के ही शिक्षक हों, दूसरे विषय के शिक्षक भी मेरी सहायता कर सकते हैं। जैसे भाषा के शिक्षक, अगर मैं AVS पढ़ा रही हूँ लेकिन मेरे बच्चों की भाषा कमज़ोर है, भाषा पर पकड़ कमज़ोर है, तो वो इतना अच्छा नहीं समझ सकते, तो मेरे जो पीयर टीचर्स हैं वो भी हेल्प कर सकते हैं। या उनके पास हो सकता है मुझसे कुछ ज़्यादा ज्ञान हो, कुछ ज़्यादा समझ हो, कुछ ज़्यादा अनुभव हो, या वो किसी विषय के ऊपर मुझसे ज़्यादा अच्छी समझ रखते हैं, तो उनको भी मैं जो है एज ए रिसोर्स यूज़ कर सकती हूँ, इस्तेमाल कर सकती हूँ, उनसे हेल्प ले सकती हूँ। क्या सिर्फ टीचर ही नहीं, क्या बच्चा भी एक रिसोर्स हो सकता है सर? प्रश्न ये भी उठता है। जी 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 हाँ, बिल्कुल। पहले ही माना जाता था कि बच्चा एक टेबुला रासा होता है, उसके पास अपना कोई अनुभव नहीं होता, लेकिन अब ये जो सोच है ये बदल रही है और ये माना जाता है कि बच्चा जब स्कूल में आता है, स्कूल में एंटर होता है, तो उसके पास ज्ञान का भंडार होता है। वो जिस परिवार से आता है, जिस माहौल से आता है, एक खास संस्कृति का भंडार लेकर आता है, एक खास भाषा का भंडार लेकर आता है, एक अनुभव का भंडार लेकर आता है, उस बच्चे को भी एज ए रिसोर्स हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ये ज़रूरी है कि हम उस बच्चे को सपोर्ट करें, हेल्प करें, उसको ऑब्जर्वेशन करने में, उसको इमेजिन करने में हेल्प करें। एक सर मुझे एग्जांपल याद आ रहा है, बहुत ही अटपटा सा एग्जांपल है। एक बार एक बच्चा बस में जा रहा था और पहली बार शायद उसने यमुना का पुल देखा होगा, वो अपने माँ के साथ जा रहा था जो किसी से बात कर रही थी। बच्चा इतना एक्साइटेड हुआ कि उसने माँ से कहा कि माँ देखो नदी, और उसके बारे में उसने दो तीन बार उससे कुछ पूछना चाहा। लेकिन माँ अपने आप में इतनी व्यस्त थी कि वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहती थी, और उसने बच्चे को एक थप्पड़ मार के चुप कराया कि चुपचाप बैठो और आपको बोलने की ज़रूरत नहीं, मुझे डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर ये चीज़ सही नहीं है। अगर हमें बच्चे को प्रमोट करना है, उसको कुछ सिखाना है, तो हमें भी उसको पूरा मौका देना पड़ेगा, उसको सपोर्ट करना पड़ेगा, उसको जो है मोटिवेट करना पड़ेगा, और उसको उसकी क्यूरियोसिटी जगानी पड़ेगी, और उसको प्रश्न पूछने के लिए या कुछ भी जानकारी हासिल करने के लिए उसे एनकरेज करना पड़ेगा। तो बच्चे के ज्ञान का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कक्षा में जितने भी छात्र हैं, छात्राएँ हैं, सब अलग अलग पृष्ठभूमि से आए हैं, सबकी संस्कृति, भाषा अलग अलग हो सकती है, तो हम एक दूसरे के बारे में
जान सकते हैं। जैसे त्यौहार ही हम उदाहरण लें, मान लीजिए मेरे घर में एक त्यौहार नहीं मनता लेकिन दूसरे के घर में मनता है, मनाया जाता है, तो मैं उससे उसका अनुभव पूछ सकती हूँ किस तरह से मनाया जाता है, किस तरह से उसमें क्या क्या एक्टिविटी की जाती हैं, उसके परिवार में किस तरीके से किस तरह के ड्रेसेस पहनी जाती हैं। तो चाइल्ड कैन ऑल्सो एक्ट एज ए रिसोर्स, ही और शी कुड ऑल्सो बी ए वेरी गुड रिसोर्स फॉर टीचिंग EVS and making EVS effective। आपने अभी बताया तो ये लग रहा है मुझे कि हमारी सांस्कृतिक विरासत इतनी बड़ी है जी सर, कि कितने तरह के खान पान, रहन सहन, वेशभूषा सब कुछ हमारे देश में है, तो कितना कुछ सीखने के लिए। बिल्कुल बिल्कुल, हर छात्र अपने आप में पूरा रिसोर्स का भंडार है, और क्योंकि क्लास में अगर 30 या 40 बच्चे हैं तो आप सोचिए कितने रिसोर्सेज आपके पास हैं जिनका आप इस्तेमाल जो है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में कर सकते हैं। हर बच्चे के अपने अनुभव हैं, हर बच्चे के पास बहुत कुछ है कहने के लिए, सिर्फ आपके पास समय चाहिए सुनने के लिए और समय चाहिए औरों को, बाकी छात्रों को उसके अनुभवों को बांटने के लिए। और तो मैडम शिक्षक की ये विशेषता होती है कि वो गुणों की पहचान कर लेता है, बिल्कुल कि किसमें क्या गुण है, बिल्कुल बिल्कुल, और उसी उसको उभारता है जी, और एक एक बच्चे की प्रतिभा को विकास करता है तो 40 प्रभावित होते हैं। बिल्कुल सर, तभी जो शिक्षक है उसकी जो तुलना है वो एक उससे की गई है बर्तन बनाने वाले से, कि वो कैसे घड़े को बनाता है मिट्टी का, और कैसे बनाता है और उसको थापता है और थोड़ा सा उसको ठोकता भी है, लेकिन फिर एक अच्छी शेप उसको, कबीरदास ने कहा, बिल्कुल उसको शेप देता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है शिक्षक का और बहुत ही अच्छा रिसोर्स है। अगला हमारा जो टाइप ऑफ रिसोर्स है दैट इज़ इंस्टीट्यूशनल रिसोर्सेज, एंड इंस्टीट्यूशन रिसोर्सेज जैसे नाम से ही पता है इंस्टीट्यूशंस, कोई भी इंस्टीट्यूशन हो सकती है, फैमिली, फैमिली एक इंस्टीट्यूशन हो सकती है, फैमिली में घर, हाउस एक रिसोर्स हो सकता है, पड़ोसी का घर भी एक रिसोर्स हो सकता है, हमारे अड़ोस पड़ोस में जो पार्क है, पब्लिक प्लेसेस हैं, वो एक रिसोर्स हो सकते हैं। तो इंस्टीट्यूशंस मीन्स वॉट, तो इंस्टीट्यूट स्पेशली पब्लिक सर्विस सेक्टर इंस्टीट्यूट्स, दे कैन बी वेरी इफेक्टिव लोकल लर्निंग रिसोर्सेज। ए टीचर कैन प्लान ए विजिट टू सच इंस्टीट्यूट्स एज पर रिक्वायरमेंट टू एंश्योर रियल लाइफ एक्सपीरियंस और टू रियलाइज हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस टू द चाइल्ड। अभी हम देखेंगे कि कैसे वो कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स हैं इंस्टीट्यूट्स के, पब्लिक फैसिलिटीज़, वॉट डू मीन बाई पब्लिक फैसिलिटी, कौन सी पब्लिक फैसिलिटीज़ हैं, बैंक्स, हॉस्पिटल्स, पोस्ट ऑफिसेस, क्या ये सारी पब्लिक फैसिलिटीज़ कहलाएंगी? यस। क्यों पब्लिक फैसिलिटीज़ कहलाएंगी? क्योंकि ये पब्लिक को, आम जनता को, उनकी रोज़मर्रा की ज़रूरतें पूरी करने के लिए सहायता प्रदान करते हैं, अपनी सर्विसेज देते हैं, अपनी सेवाएं देते हैं। तो ये पब्लिक फैसिलिटीज़ जो भी हैं हमारी आसपास, कभी हम बीमार हुए हॉस्पिटल में जाते हैं, डिस्पेंसरी में जाते हैं, या और किसी तरह के क्लिनिक में जाते हैं, हमें कहीं जाना है तो हम उसके लिए आने जाने के लिए अगर हमारे पास अपना साधन नहीं है तो हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं, वो बस हो सकती है, ट्रेन हो सकती है, मेट्रो हो सकती है, रिक्शा हो सकती है, या कोई और इस तरह का ठेला गाड़ी भी हो सकती है, बैलगाड़ी भी हो सकती है, इस तरह की पब्लिक फैसिलिटीज़ हम ले सकते हैं, पोस्ट ऑफिस ले सकते हैं, पुलिस स्टेशन हम ले सकते हैं, इस तरह के जो भी पब्लिक बैंक्स, वेटरनरी हॉस्पिटल्स ले सकते हैं, या हम पंचायत ऑफिसेज ले सकते हैं, या जैसे मैंने पहले भी कहा कि नगर निगम ऑफिसेज हम ले सकते हैं, ये सारे जो भी हमें फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं और जिनके लिए हम रोज़ पेमेंट नहीं देते हैं, कहीं ऐसे फैसिलिटीज़ हैं जिनके लिए हम रोज़ पेमेंट नहीं देते हैं, कहीं के लिए हम उस टाइम पेमेंट देते हैं, लेकिन उनसे हमें सुविधाएं मिलती हैं, सेवा मिलती है। तो ये सारे जो पब्लिक फैसिलिटीज़ हैं हम इन इंस्टीट्यूशन से कुछ ना कुछ सीखते हैं, इनको एज ए रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं, बट कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्या सीख सकते हैं हम उनसे, क्या हम बस को कॉलेज में ले आएंगे, क्लास में ले आएंगे, स्कूल में ले आएंगे, कैसे हम पोस्ट ऑफिस को हम कैसे ले आएंगे, नहीं ला सकते तो हम स्वयं जा सकते हैं, हम खुद जाकर सीख सकते हैं, पोस्ट ऑफिस गए, हमने पोस्टमैन से बात की, पोस्ट ऑफिस का पूरा प्रोसेस हम देख सकते हैं, बैंक का पूरा प्रोसेस हम देख सकते हैं, हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं, हम परमिशन लेकर जाएंगे वहाँ पर, और ये सारे जीवनोपयोगी हैं। जी बिल्कुल जीवनोपयोगी है, और ये सारी चीज़ें सीखना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। शिक्षा का मतलब तो ये नहीं है कि आपने फिजिक्स या केमिस्ट्री पढ़ लिया तो जीवन उसी से हो जाएगा। बिल्कुल सर, ये बहुत ही ज़रूरी है। अब बस में कौन सी बस कहाँ से मिलेगी, कहाँ लेनी है, कहाँ जाना है,
कितनी दूरी का है, टिकट क्या होता है, टिकट कैसे लेना है, अगर मेट्रो यूज़ कर रहे हैं तो मेट्रो कार्ड क्या होता है या मेट्रो का जो कॉइन होता है वो कैसे यूज़ करना है, ट्रेन से जा रहे हैं कहाँ से आप टिकट लेंगे, कितने बजे की ट्रेन है, कितने बजे जाना है, कैसे बोर्ड होना है, कब पहुंचना है तो उतरना है, पोस्ट ऑफिस कैसे काम करते हैं, बैंक कैसे काम करते हैं, हॉस्पिटल कैसे काम करते हैं, ये सारी चीज़ें सीखना और जानना, तो ये जीवनानुभव कहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल सर, इसको जीवनानुभव कहते हैं। कुछ फैसिलिटीज़ जैसे मैंने कहा कि हम स्कूल में नहीं ला सकते, क्लासरूम में नहीं ला सकते, उनके मॉडल ला सकते हैं, नहीं तो हम रियल सिचुएशन में ले जा सकते हैं उसको, और मुझे लगता है रियल सिचुएशन में ले जाना तो सबसे बढ़िया रिसोर्स हो सकता है, क्योंकि बच्चा जब रियल सिचुएशन में जाके कुछ सीखता है और इंट्रैक्शन करता है और बातचीत करता है, जब बातचीत के द्वारा और वो एक विजिट करता है उस जगह का, तो मुझे लगता है कि वो ज़्यादा सीखता है और बहुत ही वो स्थाई होता है। बिल्कुल स्थाई होता है, क्योंकि ये कहा भी गया है सर, सुनने से इतना नहीं हमें याद रहता और देखने से भी इतना याद नहीं रहता, लेकिन जब हम खुद करके अनुभव करते हैं तो हम बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से उसको सीखते हैं और बहुत लंबे समय तक उसको अपने दिमाग में रिटेन करके रख सकते हैं। तो ये जितनी भी पब्लिक फैसिलिटीज़ हैं इनको भी एज ए रिसोर्स हम यूज़ कर सकते हैं। दूसरा है म्यूज़ियम्स एंड हिस्टोरिकल साइट्स, बहुत सारे म्यूज़ियम्स हैं जहाँ पर हम स्टूडेंट्स को ले जा सकते हैं एज़ पर देयर लेवल एंड क्लासरूम टॉपिक, टॉपिक के हिसाब से और लेवल के हिसाब से हम स्टूडेंट्स को डिफरेंट म्यूज़ियम्स में ले जा सकते हैं। लेकिन एज ए टीचर पहले तो हमारा ये रोल है कि हम म्यूज़ियम्स के बारे में स्वयं जानें। अगर मुझे नहीं पता मेरे इलाके में कौन सा म्यूज़ियम है या कौन सा हिस्टोरिकल साइट है तो सर मैं कहाँ ले जा सकती हूँ स्टूडेंट को, पहले तो मैं ढूंढती रह जाऊँगी। तो पहले मुझे खुद पता लगाना है अपने एरिया के बारे में, अपने ऐसे विजिट के बारे में जहाँ पर मैं स्टूडेंट्स को बिना किसी बाधा के ले जा सकूँ, जैसे डोल्स म्यूज़ियम हो गया, पूरी जानकारी लेकर जाना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, जब भी देखिए ये बहुत ज़रूरी है सर कि जब भी हम किसी आउटसाइड विजिट के लिए जा रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर इंस्टीट्यूशंस में जब हम एज ए रिसोर्स इसको यूज़ करते हैं तो विजिट ज़्यादातर ये आउटडोर विजिट की डिमांड करता है, और अगर हम इस ये पॉसिबल है हमारे लिए तो हमें पहले खुद इन सब चीज़ों की जानकारी लेनी है। फॉर एग्ज़ाम्पल म्यूज़िक कौन सा म्यूज़ियम कौन सा है या कौन सा हिस्टोरिकल साइट है जहाँ पर हमें प्लान करना है जाने के लिए एज़ पर आवर रिक्वायरमेंट, क्योंकि रेलेवेंट होना चाहिए वहाँ का विजिट हमारे लिए। अगर हम किसी ऐसी जगह चले गए जो हमारे टॉपिक से मेल नहीं खाता या हमारे रेलेवेंट नहीं है तो हमारे यूज़लेस है। कौन से दिन खुलता है या बंद होता है, क्या टाइमिंग्स हैं उसकी, कितना टिकट लगता है, ले जाने का तरीका क्या है, ले जाने का साधन क्या होगा, और वहाँ पर अगर स्टूडेंट्स को दिखाना है, विजिट कराना है तो कैसे विजिट कराना है, उनको क्या क्या इन्फॉर्मेशन। जैसे मैं आपको बताऊं कि आर्ट्स एंड क्राफ्ट म्यूज़ियम है दिल्ली में, तो वहाँ पर जब हम अपने स्टूडेंट्स को लेकर जाते हैं तो पहले ही उनको एक छोटा सा वर्क देते हैं कि वहाँ जाकर आपने डिफरेंट जितने भी स्किल्ड वर्कर्स हैं उनकी सिर्फ एक्टिविटीज़ को नहीं देखना, उनको इंटरव्यू भी करना है, उनके बारे में जानना है वो क्या काम करते हैं, कैसे करते हैं, तो ये चीज़ें जो हैं हमें सिखाते हैं। म्यूज़ियम जो है ये हमारा एक ऐसा जगह है जहाँ हमारे वर्षों की संचित धन संपदा, पैसे या रुपया नहीं, धन संपदा इन द फॉर्म ऑफ मटेरियल, उसको संजो कर रखा गया है ताकि वो नष्ट ना हो और हमारी आने वाली पीढ़ियाँ भी उनको देख सके, उनके बारे में जान सके। इसी तरह अभिलेख हैं, रिकॉर्ड हैं, सारी चीज़ें अभिलेख रिकॉर्ड, बिल्कुल इसी तरीके से हमारे हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं, हिस्टोरिकल साइट्स हैं, वहाँ हम अपने स्टूडेंट्स को ले जा सकते हैं। अगर हम दूर नहीं ले जा सकते, प्लान नहीं कर सकते जहाँ पर हमें कोई ट्रांसपोर्ट चाहिए, तो हम लोकल भी कहीं ना कोई हिस्टोरिकल साइट हर जगह होती है। इवन मेरे पड़ोस में भी कोई हिस्टोरिकल साइट सर हो सकती है, मेरे पड़ोस का भी कोई इतिहास हो सकता है, मेरे पड़ोस के आसपास कोई ऐसी जगह हो सकती है जिसको हम हिस्टोरिकल साइट में इंक्लूड कर सकते हैं और वहाँ का भी विजिट हम उनको करवा सकते हैं। इसी तरीके से सर अदर इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, अदर इस्टेब्लिशमेंट्स में हम जो है उनको नर्सरीज़ में ले जा सकते हैं, फार्म हाउसेज में ले जा सकते हैं, या इस तरह के जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, डैम्स हैं, जूज़ हैं, या इस तरह की जो और जगह हैं वहाँ हम उनको ले जा सकते हैं, उनका विज़िट करा सकते हैं। और अगर हम नहीं विज़िट करा सकते, जैसे हम बार बार इस बात को कह रहे हैं कि कई बार
जाना पॉसिबल नहीं होता ट्रांसपोर्ट की कमी की वजह से या पैसे की कमी की वजह से, तो हम इस तरह के वीडियो क्लिप्स जो है अपने क्लासरूम में दिखा सकते हैं, उस तरह के बनाकर हम शूट किए हुए हमारे नेट पर मीडिया पर भी अवेलेबल होते हैं, तो वो भी हम उनको दिखा सकते हैं। लेकिन अगर हम ले जा पाएँ तो वो बहुत अच्छा होता है, और ये एक तरह से दिशा निर्देश है उन लोगों के लिए। इसमें बहुत सी चीज़ें जुड़ सकती हैं। बिल्कुल सर, बिल्कुल। एक संकेत है कि आप इस तरह से रिसोर्सेज को आसपास से देख सकते हैं और उसका उपयोग कर सकते हैं। संस्थाओं के की बात आप कर रही थी, मैं वही सोच रहा था, न जाने कितनी तरह की संस्थाएं हैं। बहुत सर, हमारे आसपास अगर हम बाहर निकलकर देखें तो संस्थाएं ही संस्थाएं हैं, लेकिन हम उन्हें देखते नहीं हैं तो या नज़रअंदाज करते हैं या हम ये सोच नहीं पाते कि इसे कैसे अपने सब्जेक्ट के साथ कोरिलेट किया जा सकता है। हम रोज़ एक स्कूल के बाहर से निकलते हैं, मेरा नहीं है स्कूल लेकिन वो मान लीजिए हायर लेवल का स्कूल है, लेकिन हम फ़ायदा उठा सकते हैं। या कोई कॉलेज है, हम उसके बारे में जान सकते हैं। अच्छा, मुझे अपना अगर फ्यूचर प्लान करना है तो मैं पहले से ही सोच कर रख सकती हूँ कि भाई मुझे वहाँ जाना है या वहाँ पर कौन से कोर्स होते हैं। अब जैसे एक छोटा सा उदाहरण मैडम, एक कॉलेज से पढ़ा हुआ बच्चा एक स्टूडेंट सिविल सर्विसेज में निकल गया जी। अब उसको जो है अलग अलग स्कूलों में हर जगह बुलाया जाता था कि वो मोटिवेशन देंगे। बिल्कुल आके। बिल्कुल, मोटिवेशनल लेक्चर्स के लिए बुलाया जा सकता है। तो अपना अनुभव शेयर करते हैं, बांटने के लिए। बिल्कुल, अभी जैसे सर इस साल ही CBSE का टॉपर एक बच्चा है जो बहुत ही गरीब परिवार से है, और उसके उसको बच्चे को अनुभव को हम देख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, हम जान सकते हैं कि सिर्फ किताबी ज्ञान ही जरूरी नहीं है, जिंदगी के अदर अनुभव भी बहुत ज़रूरी है। और सर एक कहानी भी है, मुझे याद आ रही है कि एक व्यक्ति एक बार सर किसी नौकरी के लिए जाता है किसी मीडिया हाउस में, और वहाँ पर जो इंटरव्यू लेने वाला है वो उससे पूछता है कि अच्छा आप ये बताइए कि आपके पिताजी क्या काम करते हैं आपने, तो उसने बताया कि मेरे पिताजी जो है वो लोहार हैं। तो उसने कहा कि क्या आपने पिताजी के कभी हाथ देखे हैं, उसने कहा नहीं, तो उसने कहा आज जाके देखिएगा, क्योंकि उसने तो कभी काम किया नहीं, उसके पिताजी ने उसको सारी सुख सुविधाएं और संपदा दी। तो वो अपने घर जाते हैं, पिताजी के हाथ देखते हैं और पहली बार उसे पता चलता है कि वही पिताजी के हाथों का हाल क्या है, और पहली बार उसे रियलाइज़ होता है कि मेरे पिता ने कितनी मेहनत की। तो ये भी एक रिसोर्स आप उसको यूज़ कर सकते हैं, और बच्चे को सेंसिटाइज करने के लिए सर बहुत ज़रूरी है, सेंसिटाइजेशन सर बहुत ज़रूरी है कि हम उनसे, और ये तभी हो सकता है जब हम ऐसी जगहों पर उसको बच्चे को लेकर जाएँ, उससे फैमिलराइज कराएँ, उसे सेंस उसे एक फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस पैदा करें उसमें, तभी ये चीज़ें हो सकती हैं। ये भी लगता है मैडम कि अगर सेंसिटाइज बच्चा नहीं है तो सारे साधन चारों तरफ रहें किसी काम के नहीं। अभी देखिए कि बच्चा जा रहा है सड़क पे चीज़ खा रहा है और रैपर फेंक देता है, क्योंकि उस फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस नहीं है, क्योंकि उसे नहीं पता कि मुझे इस जगह को साफ रखना है, चाहे मैं यहाँ नहीं रहती या रहता लेकिन ये सड़क यूज़ होने वाली है तो इसको मुझे साफ़ सुथरा रखना है, और वो तभी आएगा जब मैं उस चीज़ को रियलाइज़ कराऊंगी या कराऊंगा, और ये फीलिंग तभी आएगी जब हम इस तरह के इंस्टीट्यूशंस या इस तरह के संसाधनों का इस्तेमाल करें, उससे उनको फैमिलराइज़ कराएं, फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस क्रिएट करें उनमें, और ये इसी तरीके से होगा सर। इसी तरीके से नेक्स्ट जो है कमर्शियल इंडस्ट्रियल सेटअप्स, सर बहुत सारे ऐसे कमर्शियल इंडस्ट्रियल सेटअप हैं जहाँ पर हम अपने स्टूडेंट्स को विज़िट करा सकते हैं, जैसे पावर हाउसेस हैं, डिफरेंट फैक्ट्रीज़ हैं, और फैक्ट्रीज़ में सर बच्चों के मतलब की फैक्ट्रीज़ भी हैं, जैसे बिस्किट फैक्ट्री है, कैंपा कोला फैक्ट्री है, और इस तरह के कुछ ऐसे मुझे मालूम है कुछ प्रोग्राम्स चल रहे हैं जो स्कूलों के साथ टाई अप करते हैं और इस तरह के प्रोग्राम बच्चों के लिए ऑर्गेनाइज़ करते हैं, विजिट्स ऑर्गेनाइज़ करते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, वो उनको लेकर जाते हैं, बिस्किट फैक्ट्री हुआ या इस तरह की कोई कोल्ड ड्रिंक फैक्ट्री हुई या विजिट्स हुआ या न्यूज़पेपर की फैक्ट्री का विजिट हुआ, वहाँ पर बच्चे खुद जाकर देखते हैं कि कैसे वो प्रोसेस करता है, कार्य करता है। जो हमारे पास एक पैकेट आया है बिस्किट का या चॉकलेट का या कोल्ड ड्रिंक का या जो भी हम खाते पीते हैं, वो कैसे बनता है, कितना लोग उसमें कार्य करते हुए हैं, कितने उसमें संसाधन लगे हुए हैं, कितने प्रोसेस से गुजर कर वो हमारे पास आता है, कितनी मेहनत से, और हम उसे उठाते हैं और फेंक देते हैं या हम उसकी कदर नहीं करते। अभी इस पे मैडम मैं अभी देख रहा था, ये
कचरा के निपटान के लिए बड़ी बड़ी फैक्ट्री लगाई जा रही हैं। बिल्कुल लगाई जा रही है। वो काम कितना साइंटिफिक तरीके से मशीन सब कुछ कर रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चे के लिए कितनी बड़ी लर्निंग है। बहुत जरूरी है सर ये जानना कि, और वही बात फिर से आ जाती है फिर सर फीलिंग ऑफ बिलोंगिंगनेस। अब बच्चे माँ बाप से जिद करते हैं कि मुझे ये चाहिए, एक दिन के लिए उसे चाहिए, उसकी कॉस्ट कितनी महंगी होती है कई बार, और पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर पाते, लेकिन बच्चा जिद पर अड़ जाता है। लेकिन अगर वो इस तरह के कमर्शियल और इंडस्ट्रियल सेटअप में जाएगा, विजिट्स करेगा, वो ये देखेगा कि कितनी मेहनत से कोई चीज़ बनी है, और बच्चा यूं ही उसको फेंक देता है, तब वो रियलाइज़ करेगा कि नहीं, ये चीज़ बहुत मेहनत से बनी है, मुझे फेंकना नहीं है, मेरे पेरेंट्स ने बहुत मेहनत से कमाया है, पैसा खर्च करके लाए हैं। तो मुझे लगता है कि वो उसकी कद्र करना सीखेगा, कद्र करना शुरू करेगा, और वो इस प्रोसेस को भी जानेगा कि किस तरीके से ये चीज़ें बनती हैं, उसमें साफ़ सफाई का कितना ध्यान रखा जाता है। ये सारी चीज़ें सर वहाँ पर दिखाई और बताई जाती हैं। मुझे याद है कि मैं खुद भी 2-3 जगह इस तरह के प्लेसेस विज़िट किए हैं, न्यूज़पेपर फैक्ट्री में भी गई हूँ कि न्यूज़पेपर कैसे छपता है और जब हमारे हाथों में आता है तो कितने प्रोसेस से वो गुजरता है, और इंडस्ट्रीज़ वो कहाँ कहाँ पर हैं, और वो इंडस्ट्रीज़ में किस तरह के प्रोसेस शुरू होते हैं, और कितने लोग उस न्यूज़पेपर को बनाने में लगे हुए हैं, जो मटेरियल उसमें लिखा जाता है। इसी तरह यही बात किताबों पर भी लागू होती है। इसी तरह से बिस्किट फैक्ट्री में बिस्किट या ब्रेड कैसे बनती है, या कोल्ड ड्रिंक या और इस तरह की चीज़ें कैसे बनती हैं, या पावर हाउस में बिजली कैसे बनती है, हमारे घरों तक जो बिजली आती है वो किस तरीके से और कितने प्रोसेस से, और हम पंखे खुले छोड़ देते हैं, बिजली खुली छोड़ देते हैं, वेस्टेज करते हैं, लेकिन कितना समय, कितना पैसा, कितने लोगों की मेहनत लगी है, मेन चीज़ ये है कि कितने लोगों की मेहनत उसमें लगी है। ये चीज़ें जो है बच्चे जानते हैं जब हम इस तरह की जगह पर उनको लेकर जाते हैं और प्रोसेस पूरा उनको दिखाते हैं और उनको सिखाते हैं। लोकल मार्केट्स में हम उन्हें ले जा सकते हैं, आजकल तो मॉल्स भी खुल गए हैं, मॉल्स में हम उन्हें ले जा सकते हैं, उनका विज़िट करा सकते हैं, और दुकानदारों को देखेंगे मार्केट में किस किस तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं, इस तरह के हाट बाज़ार अगर गाँव में है वहाँ ले जा सकते हैं, या जो वीकली बाज़ार हैं वहाँ पर भी बच्चा जा सकता है, वीकली बाज़ार में भी देख सकता है। और लास्ट पॉइंट है लोकल फेयर्स, अगर मेला, अब आप देखिए पहले तो बहुत ज़्यादा मेले लगते थे, हर त्यौहार पे मेले लगते थे, हर जो भी इवेंट होता था इम्पोर्टेंट, रिलीजियस हो या कल्चरल इवेंट हो या कोई और इवेंट हो, तो उसमें मेले लगते थे, और पहले मेले जो है वो व्यक्ति के जीवन के संसाधन भी थे। जो लोग वहाँ पर मेले में आते थे, अपनी दुकानें लगाते थे, उनको एक साधन मिल रहा है जीवन जीने के लिए, कमाने के लिए। जो लोग ख़रीदारी करने आ रहे हैं वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें खरीद रहे हैं, उनकी भी नीड्स को पूरा कर रहा है। कुछ घूमने के लिए ही आते हैं, कुछ खाने पीने के लिए आते हैं, मौज मस्ती के लिए आते हैं, कुछ लेज़र टाइम यानी अपना समय व्यतीत करने, और कुछ सीखने के लिए भी आते हैं, और कुछ यादगारें समेटने के लिए आते हैं। तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है लोकल फेयर्स में, अगर हम ले जाते हैं, अगर हम लोकल फेयर में नहीं ले जा सकते तो कॉलेज स्कूल में भी हम लगा सकते हैं सर, छोटे छोटे जो दिवाली मेला या इस तरह के जो मेला है हम लगा सकते हैं, या मतलब और रिलीजन के भी हम लगा सकते हैं, जैसे क्रिसमस डे का भी लगता है कई स्कूलों में, तो इस तरह के या कल्चरल फेयर भी हम लगा सकते हैं, जरूरी नहीं कि बुक फेयर भी हम लगा सकते हैं, तो इस तरह की एक्टिविटी भी हम ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, जिससे बच्चा भी ध्यान आ रहा है कि पशु मेले हम लोगों ने बचपन में बिल्कुल बिल्कुल जो कि अब तो शायद ही कहीं कहीं नजर आए। जी जी जी, वो एक नजारा होता था। जी जी जी, कि बिल्कुल गाय की भी क्वालिटी है तो सैकड़ों क्वालिटी। बिल्कुल बिल्कुल। और सर बिल्कुल कैसा ज्ञान था वो, मैं तो वही लगता है मुझे कि पहले सर ये जो जानवर होते थे हमारे जिंदगी का एक इम्पोर्टेंट पार्ट होते थे, हिस्सा होते थे, तो इसलिए ये बहुत ही जरूरी इवेंट्स होते थे। आजकल बुक फेयर एक बहुत इम्पोर्टेंट इवेंट हो गया है, वहाँ पर अगर विजिट करें और बच्चों की सुविधाओं के लिए इतना मटेरियल वहाँ पर है, बच्चे अपनी पसंद की किताबें देख सकते हैं, सिर्फ किताबें नहीं वहाँ पर अदर मटेरियल भी है, तो उसको भी देख सकते हैं, खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं, वहाँ पर पढ़ने की भी सुविधा है, इंट्रैक्शन भी करवाते हैं वहाँ पर सर, ऑथर से भी इंट्रैक्शन करवाते हैं, और कुछ कल्चरल प्रोग्राम भी वहाँ पर रखे जाते हैं ताकि जो है बच्चे का मनोरंजन भी हो, पेरेंट्स के साथ भी आते हैं, स्कूलों के साथ भी आते हैं, और अलग से भी जो है स्टूडेंट्स आकर वहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। तो शिक्षार्थियों, इस तरह से आप देख रहे हैं कि जो संसाधनों के विभिन्न प्रकार हैं उनके बारे में बातचीत चल रही है। अभी एक छोटे से ब्रेक के बाद हम उसी चर्चा को जारी रखेंगे। स्वयं प्रभा, डिजिटल इंडिया, एजुकेटेड इंडिया। शिक्षकों का शिक्षा से थोड़ा और परिचय करवाने का समय।
शिक्षकों का शिक्षा के नए आयामों को समझने का समय। इस ध्येय में जन विकास हो, राष्ट्र का बेहतर निर्माण हो, इसी दिशा में आपके साथ कदम दर कदम साथ देता डीटीएच स्वयं प्रभा वाग्दा चैनल 32। शिक्षक शिक्षा प्रशिक्षण को नई दिशा देने में तत्पर वाग्दा चैनल अब डीडी डायरेक्ट प्लस डिश से सीधे आपके द्वार डिश टीवी के चैनल नंबर 2032 पर। टीवी पर पढ़ो, ये हमने प्लेटफॉर्म नया दिया स्वयं का, कि आपको घर बैठे शिक्षा पाओगे, आपके ऑनलाइन होगा ऑफलाइन भी है। भारत ने आधुनिक तकनीक के सहायता से टीचर के प्रशिक्षण करके छात्रों को अच्छी शिक्षा देने के लिए एक भरसक प्रयास किया है। मानव संसाधन मंत्रालय की नीतियों में शिक्षक शिक्षा के लिए NIOS और इग्नू का संयुक्त साझा प्रयास वाग्दा चैनल, भारतवर्ष के प्रत्येक राज्यों से सम्मानित शिक्षक शिक्षा विद्वानों की निगरानी में निर्मित उन्नत और रुचिकर दृश्य कार्यक्रम। डीडी के चैनल्स में डायरेक्ट टू होम चैनल्स 32 लॉन्च किए गए हैं। 32वां चैनल शिक्षक प्रशिक्षण का है। इस पर आपके कोर्स से संबंधित कार्यक्रम अर्थात चुने हुए शिक्षकों का लेक्चर प्रसारित हो रहा है। शिक्षक शिक्षा विशेषकर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए रोचक और ज्ञानवर्धक कार्यक्रमों का 24/7 प्रसारण, रोजाना नए कार्यक्रमों का प्रसारण, शिक्षकों के प्रशिक्षण को समर्पित वाग्दा चैनल 32 की निश्चित देशव्यापी पहुंच। NIOS वेबसाइट के साथ साथ स्वयं प्रभा पोर्टल, स्वयं पोर्टल और मोबाइल ऐप से भी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के कार्यक्रमों की निश्चित उपलब्धता। शिक्षक ही लिखेंगे नई परिभाषा, सार्थक समर्थ शिक्षा की भाषा। करने राहों को आलोकित करने, हम अपना दीपक स्वयं बने, हम अपना रास्ता स्वयं चुने, अपना दीपक स्वयं बने, हम अपना रास्ता स्वयं चुने। जीवन ये प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने, प्रकाशित करने राहों को आलोकित करने। राष्ट्रीय मुक्ति विद्यालय का है द्वार खुला।
शिक्षार्थियों, ब्रेक के पहले हम लोग बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ जो रिसोर्सेज हैं उसके बारे में। मैडम प्रिया बता रही थी कि किस तरह से रिसोर्सेज का अच्छे से प्रयोग किया जाए, और उसी क्रम को हम आगे बढ़ाएंगे। और मैडम, मैं चाहूँगा कि अभी आप इंस्टीट्यूशनल रिसोर्सेज के बारे में बात कर रही थी, उसमें आगे चर्चा जारी रखें। तो इंस्टीट्यूशनल रिसोर्सेज के अब हम बात कर रहे थे कि कितने तरह के इंस्टीट्यूशंस होते हैं और उनको हम किस तरीके से एज ए रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं फॉर टीचिंग लर्निंग ऑफ ईवीएस सब्जेक्ट। अब हम आगे रिसोर्स पर चलेंगे। अगला हमारा रिसोर्स है नेचर एज लर्निंग रिसोर्स। क्या नेचर भी एक लर्निंग रिसोर्स हो सकता है? बिल्कुल, लेकिन कौन सा नेचर? हमारा नेचर। कई बार हम कहते हैं मेरा नेचर ऐसा है, उसका नेचर ऐसा है। सिर्फ वही नहीं, हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट। All human beings are part of natural environment. Hence, nature plays an important role in our day-to-day learning. आपने देखा होगा कि जब हम सर्दी का मौसम होता है तो अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, गर्मियों का मौसम होता है तो अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। सिर्फ कपड़े नहीं, खान पान भी हमारा बदल जाता है, रहने सहने का तरीका भी हमारा बदल जाता है। अलग अलग एरिया में रहने वाले लोगों के खान पान, सांस्कृतिक एक्टिविटीज़, उनके ड्रेसेस सब अलग तरीके होते हैं, उनके जीवन जीने का संसाधन भी अलग तरीके का होता है। तो ये सब चीज़ें, यानी हमारा नेचर, हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट, वी कैन यूज़ एज एन इम्पोर्टेंट रिसोर्स। तो जो भी हमारा नेचर है डे टू डे एक्टिविटी में, हम उसको यूज़ कर सकते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ नेचर आर लाइक हिल्स, पॉन्ड्स, ग्रासलैंड्स, फॉरेस्ट्स, ओशंस एटसेट्रा। दे अट्रैक्ट ऑल ऑफ अस एंड क्रिएट क्यूरियोसिटी अमॉन्ग चिल्ड्रन स्पेशली। बट हम सब वहाँ जा पाएँ ऐसा ज़रूरी नहीं है, हम उनको अपने पास भी नहीं ला सकते, ये भी है एक इम्पोर्टेंट बात है। तो हम क्या करें? कुछ लकी लोग होते हैं जो विजिट्स कर सकते हैं, अदरवाइज़ हम लोग वीडियोस के द्वारा या चार्ट्स के द्वारा, मॉडल्स के द्वारा, या और इस तरीके से जो है हम उनको एज ए रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं। वोल्केनो का मॉडल बना सकते हैं, हिमालय का मॉडल बना सकते हैं, या चार्ट बना सकते हैं, वीडियो दिखा सकते हैं रिवर्स पॉन्ड्स की, या उनके बारे में स्पेशल हम इन्फॉर्म कर सकते हैं क्लासरूम के अंदर। अगर वो भी संसाधन नहीं है तो हम अपने आसपास के लोकल विजिट्स भी प्लान कर सकते हैं, क्योंकि दूर जाना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, हिमालय तट पे जाना या कहीं पर बड़ी नदी है वहाँ जाना, तो हम छोटी नदियों की तरफ भी हम जा सकते हैं। लोकल नेचुरल रिसोर्सेज या हेरिटेज साइट्स पर भी हम अपने स्टूडेंट्स को ले जा सकते हैं। ऐसे कुछ एग्जांपल्स जो है हम अपने आसपास देख रहे हैं, आजकल डेवलप हो रहे हैं, नेचर कैंप्स भी आजकल बन रहे हैं। एक ऐसा कैंप दिल्ली में भी है जैसे इको एडवेंचर कैंप, या और इस तरह का कैंप यूज़ किया जा रहा है, जहाँ पर बच्चे जाते हैं, उनको सारी एक्टिविटीज़ करने का मौका मिलता है नेचुरल एनवायरनमेंट की तरह से, वहाँ वो प्लान करते हैं। बहुत सारे जगह पर आजकल बायोडाइवर्सिटी पार्क्स बन रहे हैं, इको एडवेंचर पार्क्स बन रहे हैं, इको डाइवर्सिटी पार्क्स बन रहे हैं, इस तरह के पार्क्स या गार्डन्स में हम ले जा सकते हैं। अगर वहाँ भी नहीं ले जा सकते तो हमारी लोकेलिटी में जो लोकल गार्डन्स हैं वहाँ हम उनको ले जा सकते हैं और उसे कोरिलेट कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट के साथ, अपने टॉपिक के साथ। ले जाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन वहाँ ले जाकर अपने टॉपिक या अपने विषय के साथ उसे सह संबंधित करना, ये बहुत ज़रूरी है। और किस तरीके से हम उसे संबंधित करें, किस तरह से उसे हम कोरिलेट करें, ये जानना और इसे करना बहुत ज़रूरी है। अगर मुझे नहीं पता कि इसको कैसे करना है तो मैं अपने स्टूडेंट्स को कैसे सिखाऊं या कैसे बताऊं? तो पहले मुझे स्वयं जाना होगा, एक टीचर को स्वयं जाकर देखना होगा कि मेरे आसपास कौन से ऐसे लोकल नेचुरल हेरिटेज साइट्स हैं, कौन से ऐसे लोकल गार्डन्स हैं, पार्क्स हैं, या और इस तरह के कौन से नेचुरल एनवायरनमेंट है
जहाँ पर मैं अपने स्टूडेंट्स को ले जा सकती हूँ, उनका विज़िट करा सकती हूँ, कम से कम पैसों में, कम से कम संसाधनों में, ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा एन्जॉयमेंट करने के लिए हम नेचर को एज एन रिसोर्स सेंटर रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं. तो नेचर कैन ऑल्सो बी वन ऑफ द इम्पोर्टेंट रिसोर्स फॉर टीचिंग लर्निंग ऑफ EVS. द अनदर रिसोर्स इज़ द मीडिया रिसोर्स एंड नाउ डेज अ वेरी पावरफुल रिसोर्स यूज्ड. एंड मीडिया हेयर मीन्स एजुकेशनल मीडिया. अदरवाइज तो बहुत सारे चैनल्स हैं जहाँ पर आप एंटरटेनमेंट देखते हैं, लेकिन उसको हम एजुकेशन मीडिया या एज ए रिसोर्स हमेशा यूज़ नहीं कर सकते. हालांकि कहीं जगह हम उनसे भी कुछ जानकारी ले सकते हैं, कुछ हम उनसे भी अच्छी बातें सीख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जिस हम मीडिया की बात कर रहे हैं, ये एजुकेशन मीडिया की हम बात कर रहे हैं. एजुकेशन मीडिया मेनली दो तरह का होता है, या सारा ही मीडिया जो है मेनली दो तरह का होता है, प्रिंट मीडिया एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. प्रिंट मीडिया में जो हमारा है आता है न्यूज़पेपर, मैगजीन, जर्नल, बुक्स, पोस्टर, पेंटिंग्स एंड एग्जीबिशंस. एंड न्यूज़पेपर आपको पता है कि एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मीन्स है. हम आगे देखेंगे इसके बारे में थोड़ा सा और कि किस तरीके से हम इफ़ेक्टिवली इसको यूज़ कर सकते हैं. लेकिन हम अपने घर में मान लीजिए इन सब प्रिंट मीडिया को नहीं परचेज़ कर सकते, पैसा नहीं है हमारे पास, तो हम लाइब्रेरी, स्कूल की लाइब्रेरी हम यूज़ कर सकते हैं, या लोकल एरिया की जो लाइब्रेरी है, लोकेलिटी की लाइब्रेरी है, पब्लिक लाइब्रेरीज़ को हम यूज़ कर सकते हैं. वहाँ जाकर हम न्यूज़पेपर, मैगज़ीन, जर्नल, बुक्स, पोस्टर्स देख सकते हैं, या कॉम्पटिशन में जहाँ पर भी स्कूलों में ये कॉम्पटिशन्स भी होते हैं, या एग्ज़िबिशन अगर कहीं आपके टीचर्स ऑर्गेनाइज़ कर सकें, हम ऑर्गेनाइज़ कर सकें अपने स्टूडेंट्स के लिए, कहीं पर कोई पेंटिंग लगी, आसपास कोई एग्ज़िबिशन लगी, वहाँ पर भी हम उसका विज़िट करा सकते हैं. तो प्रिंट मीडिया का पार्ट है. इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नाउडेज हैज़ बिकम वेरी इफ़ेक्टिव एंड ए वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अवर डे टू डे लाइफ. एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अगेन कैन बी क्लासिफाइड इंटू ऑडियो विजुअल एंड ऑडियो विजुअल, थ्री टाइप्स. ऑडियो में हम सिर्फ आवाज़ सुनते हैं, जैसे रेडियो हो गया, या मोबाइल फ़ोन या टेलीफोन. विजुअल में हम तस्वीरें भी देख सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं हम वीडियो ऑडियो भी हो, लेकिन ऑडियो विजुअल में हम दोनों काम कर सकते हैं. हम आवाज़ भी सुन सकते हैं और हम देख भी सकते हैं, जैसे अभी आप मुझे देख रहे हैं, तो ये इट्स ए पार्ट ऑफ ऑडियो विजुअल रिसोर्स. इसके अलावा टेलीविज़न, कंप्यूटर एंड नाउडेज स्मार्टफोन्स भी आ गए हैं, तो ये भी जो है ऑडियो विजुअल मीडिया का है एक पार्ट है. इसके अलावा नाउडेज ICT, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जिसमें मल्टीमीडिया भी है, और इस तरह के जो और रिसोर्सेज हैं वो भी बहुत ही आजकल यूज़ हो रहे हैं, एंड स्ट्रॉन्ग सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है. और क्लासरूम को इंट्रैक्टिव बनाने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा इंट्रैक्टिव बनाने के लिए, और मोनोटोनस उसको एटमॉस्फेयर को हटाने के लिए जो है आजकल हम ICT का बहुत यूज़ कर रहे हैं, और आपके कोर्स में भी है, आप खुद भी पढ़ रहे हैं, अब आप जब स्कूलों में जाएंगे तब भी आप इसका यूज़ करेंगे, ऐसी उम्मीद की जाती है. अगर संसाधन नहीं है तो हम किसी और मीडिया का यूज़ कर सकते हैं, जैसे आगे अब बात की गई है कि हम वेबसाइट्स एंड पोर्टल्स देख सकते हैं. कंप्यूटर, इंटरनेट आजकल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सोर्स है. अगर हमारे घर पर नहीं ले लेते मैडम. जी सर जी. हेलो. हाँ नमस्कार. नमस्कार जी. नमस्कार. क्या सर, एक प्रश्न पूछना चाह रहे थे. एक ये है, भ्रमण का उद्देश्य क्या होता है, भ्रमण करते समय हमें किन किन बातों की सावधानी बरतनी चाहिए, और बच्चे के ज्ञान में किस प्रकार ये भ्रमण लाभकारी होता है. थैंक सर. जी सर, भ्रमण के बारे में इन्होंने पूछा, हम फिर से बात करें. विजिट कई प्रकार के होते हैं सर. पहले तो ये जानिए कि विज़िट कई प्रकार के होते हैं. जैसे अभी हमने कहा, लोकल विज़िट भी हो सकता है, और आउटसाइड योर लोकेलिटी विज़िट भी हो सकता है, और ये एक राज्य से दूसरे राज्य का विज़िट भी हो सकता है, और देश का विज़िट भी हो सकता है. लेकिन आपको प्लान करना है कि किस तरह का विज़िट है, और क्या हम देखना चाहते हैं, और क्या दिखाना चाहते हैं. देखिए, आजकल जो है ये किस तरह के भ्रमण हैं, जैसे अगर मान लीजिए मुझे हिस्टोरिकल प्लेसेस का भ्रमण करना है, तो मुझे उससे संबंधित पूरी जानकारी पहले से इकट्ठी करनी होगी. उसके बारे में छात्रों को पहले से ही बताना होगा कि हम किस हिस्टोरिकल प्लेस पे जा रहे हैं, हम क्यों उसके बारे में जानना चाहते हैं, और क्या क्या हम जानना चाहते हैं. तो उससे पहले हमें एक पहले होमवर्क खुद करके रखना होगा, ताकि जब हम वहाँ जाएँ तो हम उस हिस्टोरिकल प्लेस को, या उस हिस्टोरिकल जो एरिया है उसको अच्छी तरीके से विज़िट करना चाहें, और जब हम देखना चाहते हैं, जो हम जानना चाहते हैं वही देखें और वही जानें. और उससे अलावा हम जान सकते हैं, लेकिन क्या वो हमारे लिए यूज़फुल होगा,
क्या ऐसा तो नहीं हम सिर्फ विजिट करने जाएं और कुछ भी हम उसको समझ में ना आए और हम अपना समय और पैसा बर्बाद करके आएं। तो भ्रमण करने से पहले उसके लिए हमें पूरी तैयारी करनी होती है। पहला कि कौन सा विषय हमारा है, कौन सा हिस्टोरिकल प्लेस हम ले जाना चाहते हैं, क्यों ले जाना चाहते हैं, उसके पूरे पॉइंट्स हमें जानने होंगे। उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन अगर कहीं से मिल सकती है तो वो हमें देखनी होगी, इकट्ठी करनी होगी। छात्रों को पहले से ही थोड़ा सा उसके बारे में ज्ञान देना होगा। और पूरी प्लानिंग कैसे करेंगे कि वहाँ आने जाने का साधन कौन सा है, कि टाइमिंग्स क्या हैं, दिन कौन सा है, अगर छात्र ज़्यादा हैं तो उसके साथ कितने और लोग जा रहे हैं, उनके रहने सहने खाने पीने की व्यवस्था क्या होगी, कहाँ पर होगी, ताकि बच्चा जो बाहर जा रहा है तो उसको किसी तरह की कोई असुविधा ना हो, कौन सा ट्रांसपोर्ट का तरीका हम इस्तेमाल करेंगे और उसमें कितना खर्चा आएगा, ये जैसे मैंने अभी आपको बताया। और वहाँ पर जब हम विज़िट करा रहे हैं तो हम छोटे छोटे ग्रुप्स में टीचर्स के साथ बच्चों को बांटेंगे ताकि जो है विज़िट करने में उनको आसानी हो, उसके बारे में जानने में आसानी हो। अपने टीचर्स को भी हमें उसके बारे में अवेयर करना होगा। देखिए दिल्ली में एक जगह है सर, नाम मैं नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन वहाँ पर टीचर्स का ओरिएंटेशन होता है जहाँ पर इस तरह की एक्टिविटीज़ उनको कराई जाती हैं और ये बताया जाता है अगर हिस्टोरिकल प्लेस है कि ये कैसे बनाया, कब बना, और इसको जानने के लिए एक सीक्रेट होता है वहाँ पर सर, उसे ढूंढना होता है और टीचर्स को वो अवेयर कराते हैं ताकि जब वो अपने स्टूडेंट्स को लेकर जाएँ तो वो सीक्रेट्स बच्चों से शेयर कर सकें और बता सकें। वहाँ पर ईयर लिखा होता है, आपको पता नहीं चलेगा कई बार, तो जब हम किसी हिस्टोरिकल प्लेस पे जा रहे हैं तो वहाँ पर सर वो पूरे डिस्प्ले भी किया होता है, उसके बारे में पूरी जानकारी दी गई होती है, उसे पढ़ना, उसके फ़ोटो क्लिक करके भी हम ला सकते हैं, या हमारे पास ऑलरेडी अगर अवेलेबल है कहीं पर नेट पे, इंटरनेट पे या मीडिया में, तो वो भी हम वहाँ से भी हम उसकी जानकारी इकट्ठी करके सुविधा ले सकते हैं। शिक्षक जितना पढ़कर तैयार होकर जाएगा उतना ज़्यादा लाभ होगा। देखिए जितना अगर हमें कोई भी संसाधन इस्तेमाल करना है तो तब तक हम उसे अच्छी तरह से इस्तेमाल नहीं कर सकते जब तक हम खुद उसके बारे में अवेयर नहीं है, उसके बारे में हमने पूरी प्लानिंग नहीं करी है, पूरी ऑर्गेनाइजेशन नहीं करी है। अगर हम बस चले गए, चलिए आज हम यहाँ चलते हैं, वह ठीक है, वो भी एक विजिट हो सकता है, एज ए रिसोर्स भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि उसके बारे में हम जितनी जानकारी इकट्ठी कर सकते थे या जान सकते थे वो नहीं कर पाए। और एक और महत्वपूर्ण बात है मैडम कि रिकॉर्ड करें उसको। बिल्कुल, रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो बच्चों का अनुभव उसको भी रिकॉर्ड करें। ये सारी सर तैयारी जाने से पहले करनी पड़ेगी और जाने से पहले हमें बताना पड़ेगा, जैसे मैंने कहा कि हम क्यों जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं और वहाँ जाके हमें करना क्या है, और करके हम वहाँ से जो जानकारी इकट्ठी करके ला रहे हैं फिर उसको हम डॉक्यूमेंट कर सकते हैं, अपनी लाइब्रेरी में भी रख सकते हैं, हम अपने क्लास में उसको यूज़ कर सकते हैं, हम उसके ऊपर डिबेट भी कर सकते हैं, डिस्कशन भी कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन भी दे सकते हैं, एग्जीबिशन भी लगा सकते हैं, तो हम उसे मल्टी पर्पस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उसके बारे में पहले पूरी प्लानिंग होना चाहिए ढंग से, नहीं तो लोकल ठीक है, हम अपनी मार्केट में निकल गए, एक लोकल विजिट है, पर हम क्यों जा रहे हैं, क्या देखना चाहते हैं, हम क्या देख रहे हैं, ये अगर हमें जानकारी ही नहीं है तो हम गए आ गए, रोज ही तो जाते आते हैं, एक सड़क से मैं रोज़ निकलती हूँ लेकिन मैंने तो आज तक देखा ही नहीं उस पर ये चीज़ भी है जिस पर मेरी अब नज़र पड़ी या मैं जो जानना चाहती थी। तो अब इस बार मैं जब जा रही हूँ दोबारा से तो थीमेटिकली यानी मैं पर्पज़ली जा रही हूँ और अब मैं उसको ध्यान से देख रही हूँ, तो वो मेरा जब जाना है वो सफल होता है, उससे मेरे को बहुत सारी जानकारी मिलती है। तो तब जो है ये भ्रमण अगर ख़ास तौर पर अगर हम अपनी लोकेलिटी से बाहर जा रहे हैं तो पूरी तैयारी के साथ जाना बहुत बच्चे भी है। उसी के अनुसार ऑब्जर्व करेंगे बिल्कुल, चीजों को। बिल्कुल उसी के अनुसार नहीं तो फिर वो घूमने फिरने का बस बहाना हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा मैं एक उदाहरण फिर से देना चाहूँगी, कुछ एक कॉलेज के बच्चे जलियांवाला बाग में गए सर, और अभी नई जनरेशन है तो नई जनरेशन मोबाइल फ़ोन्स लेकर जाती है और वहाँ जाकर भी उन्होंने, क्योंकि मैं वो बताना चाह रही हूँ कि तैयारी नहीं की गई, तो बच्चों ने जाकर वहाँ फ़ोटो क्लिक करना शुरू किया, तो बाद में टीचर को रियलाइज़ हुआ कि नहीं हमें ये बताना चाहिए था कि हम जलियांवाला बाग में आए हैं तो हमें क्या चीज़, हम किस फीलिंग के साथ आएँ और क्या हमें देखना है और हम सिर्फ फ़ोटो क्लिक करने में ही ना रह जाएँ। तो मुझे लगता है कि जब हम भ्रमण के लिए जा रहे हैं, कहीं किसी विज़िट के लिए जा रहे हैं, तो ये चीज़ें तैयारी करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स फिर हम आगे बढ़ते हैं क्योंकि समय अब कम रह गया है बहुत ही, और थोड़ा सा बताने के लिए है ज़्यादा। तो जैसे मैंने कहा कि हम वेबसाइट्स और पोर्टल्स हम देख सकते हैं जहाँ पर बहुत सारी जानकारी उपलब्ध है, रेडीमेड जानकारी उपलब्ध है, अगर हम
बाहर नहीं जा सकते, तो हम उसी चीज़ को अपने क्लासरूम में लेकर आ सकते हैं। इसी तरीके से फैक्ट्स एंड ओपिनियंस विद रिगार्ड टू रेलेवेंट एनवायरमेंटल थीम्स कैन बी डिस्कस्ड यूजिंग एनवायरमेंट रिलेटेड चैनल्स लाइक डिस्कवरी चैनल एंड मैगजीन्स को हम यूज़ कर सकते हैं। हम किसी इम्पोर्टेंट व्यक्ति को भी बुला सकते हैं जो इन सब चीज़ों का जानकार है। नेक्स्ट है टेक्नोलॉजी रिसोर्सेज। टेक्नोलॉजी मीन्स साइंटिफिक नॉलेज यूज इन प्रैक्टिकल वेज इन इंडस्ट्री। टेक्नोलॉजी को हम साइंटिफिकली कैसे यूज़ कर रहे हैं, प्रैक्टिकली कैसे यूज़ कर रहे हैं, तभी उसका यूज़ है, अदरवाइज़ उसका एज ए रिसोर्स कोई यूज़ नहीं है। और आजकल नंबर ऑफ़ टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं टीचर्स के पास भी और स्टूडेंट्स के पास भी, और उनका हम यूज़ कर सकते हैं। मॉडर्न टेक्नोलॉजिकल गैजेट्स आ गए हैं जिसने आज रेवोल्यूशन भी लेकर आया है सोसाइटी में, हमारे क्लासरूम में, हमारे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में भी वो रेवोल्यूशन लेकर आया, जैसे मोबाइल फ़ोन, और मोबाइल फ़ोन में भी स्मार्टफोन्स जिसमें बहुत सारे फीचर्स हैं। हम अपने फ़ोन में इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं, वेबसाइट्स देख सकते हैं, और भी बहुत सारे ईमेल कर सकते हैं, बहुत सारे तरीके से हम उसको यूज़ कर सकते हैं। कंप्यूटर एंड ICT डेस्कटॉप लैपटॉप हम यूज़ कर सकते हैं, मल्टीमीडिया लेसन प्लान्स बना सकते हैं, कैमरा और उसमें भी डिजिटल कैमरा उसको भी हम रिकॉर्डिंग के लिए कर सकते हैं। कहीं बाहर जा रहे हैं, जैसे अभी सर आपने कहा कि हम बाहर जाते हैं तो डॉक्यूमेंटेशन करना है, तो ये सारे जो स्मार्टफोन्स हो गए, डिजिटल कैमरा ये है, हम फोटोग्राफ्स ले सकते हैं, यादें वहाँ की सजो सकते हैं, कुछ इम्पोर्टेंट इस तरह के प्लेसेस हैं जो हम बार बार नहीं देख सकते या हमें कहीं अवेलेबल नहीं है, या मेरा अपना एक नज़रिया है चीज़ों को देखने का, तो मैं फ़ोटोग्राफ्स क्लिक कर सकती हूँ, रिकॉर्ड रख सकती हूँ उसको। इसी तरीके से इंटरेक्टिव स्मार्ट बोर्ड्स भी आजकल आ गए हैं जहाँ पर टीचर्स जो है मल्टीमीडिया लेसन प्लान और इन सब सुविधाओं का यूज़ कर सकते हैं। ह्यूमन मेड रिसोर्सेज। सर ह्यूमन मेड मीन्स वैसे तो सारे ही रिसोर्सेज ह्यूमन मेड हैं, अपने आप तो सिर्फ जो है वो नेचर है, नेचर सिर्फ है जो नेचुरल है, जो नेचर गॉड ने बनाया है या अनसीन एक पावर ने बनाया है जिसको हम कहते हैं, तो वो तो नेचुरल रिसोर्सेज है। अदरवाइज सारे ही जो नेचर हैं वो मैनमेड हैं, मैनमेड रिसोर्सेज हैं, और ये जो मैनमेड रिसोर्सेज हैं हम इनको, लेकिन अब बात ये आती है कि कैसे उनको यूज़ करना है, इफ़ेक्टिवली कैसे उनको यूज़ करना है टीचर्स के द्वारा और लर्नर्स के द्वारा, जैसे पेन, पेंसिल, ग्लास, वेयर पेपर्स, मटेरियल डेवलप्ड फ्रॉम वेस्ट पेपर्स, और ये सारे जो मटेरियल है हम लो कॉस्ट या नो कॉस्ट मटेरियल भी हम बना सकते हैं इनको। इसके अलावा जैसे और ये क्यों ज़रूरी है, टू ब्रिंग एनालॉगी, कंपेयरिंग, मॉडलिंग, पपेट्री एट्सेट्रा में हम इनका यूज़ कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन में हम इनका यूज़ कर सकते हैं, और इन्हें हम अपने क्लासरूम के कॉर्नर में भी रख सकते हैं, स्कूल में रख सकते हैं, और कभी भी जब हमें ज़रूरत पड़े तो हम इनको यूज़ कर सकते हैं एज़ पर आवर रिक्वायरमेंट। एंड लोकली अवेलेबल रिसोर्सेज को क्रिएटिवली हम कैसे यूज़ करें, तो टीचर्स जो है इनको क्रिएटिवली यूज़ कर सकते हैं जब भी उन्हें ज़रूरत पड़े, चार्ट, रेडीमेड मटेरियल्स, मैप्स, लो मॉडल्स, जैसे मैंने अभी कहा पेन, पेंसिल, चेयर, पेबल्स हम यूज़ कर सकते हैं। अभी एक एक्टिविटी हम देखेंगे पेबल्स की, टीचिंग लर्निंग मटेरियल के तौर पर हम यूज़ कर सकते हैं। न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर कटिंग्स हम यूज़ कर सकते हैं, इन्विटेशन कार्ड्स, डिस्कार्डेड आइसक्रीम कप्स, स्टिक्स, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं। और हम मतलब एक क्रिएटिव टीचर किसी भी वेस्ट मटेरियल को किसी भी इनोवेटिव तरीके से यूज़ कर सकती है टीचिंग लर्निंग करने के लिए, अपने क्लास को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए, और बच्चे की क्यूरियोसिटी को, इंटेलेक्चुअल इंटेलिजेंस को जगाने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए, रिफ्लेक्ट और कंस्ट्रक्ट करने के लिए बच्चे की अपनी नॉलेज को और अंडरस्टैंडिंग को यूज़ कर सकते हैं। जैसे पेबल्स का है कि पेबल्स को यूज़ कर सकते हैं, कलेक्शन ऑफ पेबल्स, शेप, साइज, कलर हम बता सकते हैं पेबल की सहायता से, इसमें बच्चा हेल्प सीक्वेंस बता सकते हैं, इसमें बच्चा जो है ये देखेगा कि नेचर में कितने तरह के डिफरेंट डिफरेंट पेबल्स अवेलेबल है, और अगर रिवर के पास का पत्थर है तो वो उसकी क्वालिटी डिफरेंट है, और पहाड़ी इलाका जहाँ पर नदी नहीं है तो वहाँ का जो पेबल है वो अलग तरीके का हो सकता है। इसी तरीके से साइकिल के साथ एक एक्टिविटी की जा सकती है, इसके डिफरेंट पार्ट्स बच्चा बताए, उसकी शेप्स बता सकता है, वो किस तरह की आवाज़ें करता है, कैसे कैसे हम राइड कर सकते हैं। और जो लोग साइकिल का यूज़ कर रहे हैं आजकल ज़्यादा, क्योंकि आजकल साइकिल के अलावा भी बहुत सारे साधन हैं, तो वो किस तरह से अपनी ज़िंदगी जीते हैं और लाइवलीहुड अर्न करते हैं साइकिल की सहायता से। देन कम्स द स्कूल एज ए रिसोर्स सेंटर। सर हम अपना स्कूल रिसोर्स सेंटर खुद क्रिएट कर सकते हैं और स्कूल को एज ए रिसोर्स सेंटर हम बना सकते हैं। जो भी मटेरियल हम कलेक्ट करते हैं, रिसोर्सेज अवेलेबल हम कलेक्ट करते हैं, उनको हम अपने स्कूल में एज ए रिसोर्स पूल के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। कहीं पर एक हम कॉर्नर या रूम
हम बना सकते हैं, जैसे इसमें कि कैसे कैसे हम कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं सीड्स, कॉइन्स, पिक्चर्स, लीव्स एटसेट्रा, इस तरह से करके कुछ बिल्कुल कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी। एक अलमीरा रख सकते हैं, रूम रख सकते हैं, कॉर्नर रख सकते हैं अगर और कोई नहीं है तो, या जैसे लाइब्रेरी का एक कमरा होता है ऐसी हम रिसोर्स सेंटर का, आजकल तो रिसोर्स सेंटर का ही जमाना है, अब लैब्स नहीं होती हैं सर कॉलेजों में भी, ये जो टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं इनमें रिसोर्स सेंटर्स ही होते हैं, तो रिसोर्स सेंटर इसीलिए उनको कहा जाता है कि ये सारी एक्टिविटी जो चीज़ें हैं वहाँ पर हम रिटेन रखते हैं और उसको कोई भी बच्चा अपनी सुविधा के अनुसार, ज़रूरत के अनुसार यूज़ कर सकता है। टीचर्स कॉर्नर्स बना देते हैं, जैसे स्टोरी बुक कॉर्नर, वहाँ बच्चा जाके स्टोरी पढ़ता है, वहाँ पर सारी स्टोरी की बुक्स होंगी। क्राफ्ट कॉर्नर बना सकते हैं, फिर इनको डॉक्यूमेंट और रिकॉर्ड रखे जाते हैं जैसे स्टूडेंट प्रोफाइल, स्कूल प्रोफाइल, ताकि कभी भी हम इनको देख सकें। इसी तरह से हम साल में एक बार फेयर भी लगा सकते हैं इनका, लो कॉस्ट टीचिंग एड्स बनवाकर या नो को स्टीचिंग एड्स बनवाकर, पपेट्री कर सकते हैं, दूसरे स्कूलों के साथ मिलकर भी जो है हम फेयर ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, दूसरे स्कूलों का रिसोर्स मटेरियल भी हम यूज़ कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ हम शेयरिंग कर सकते हैं। इसमें टीचर और कम्युनिटी, रेस्टोरेंट टीचर कम्युनिटी जो है वो मिलकर अपना रिसोर्स पूल बना सकते हैं। मैं आज अगर मान लीजिए फर्स्ट को पढ़ा रही हूँ, सेकंड को पढ़ा रही हूँ, तो मैंने आज कोई रिसोर्स मटेरियल तैयार किया है, मैं उसको रिटेन रखूँगी, आगे आने वाले बच्चे भी उसको यूज़ कर सकते हैं, स्टूडेंट्स भी कलेक्ट करके ला सकते हैं। तो इस तरीके से ये इको फ्रेंडली मटेरियल, लो कॉस्ट रिसोर्स हम तैयार कर सकते हैं और ये जो हमारे बहुत ही काम आएगा। जी जी, सो दिस इज़ ऑल अबाउट, थैंक यू सर, अगर किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। जी नहीं मैडम, इस पे रिसोर्सेज पे हम लोगों ने टाइप्स पे बात कर ली। जी सर, मैं अंत में यही चाहूँगा कि टीचर्स के लिए क्या आप कहना चाहेंगे कि ये सारे विभिन्न प्रकार के रिसोर्सेज मिल गए। जी जी जी, टीचर इसमें सिलेक्शन में प्रॉब्लम होती है सर? देखिए जैसे हमने कुछ बातें की हैं कि टीचर एज ए रिसोर्स खुद भी हैं और लो कॉस्ट या नो कॉस्ट टीचिंग एड्स अवेलेबल हैं। जैसे हमने कहा कि एज पर द रिक्वायरमेंट, जो भी हम सामग्री का प्रयोग करें, संसाधन का प्रयोग करें, वो रेलेवेंट होना चाहिए। मैं ये बहुत ज़रूरी है, मैं जो भी टॉपिक पढ़ा रही हूँ, जो भी सब्जेक्ट पढ़ा रही हूँ, जो भी लेसन पढ़ा रही हूँ, उसके लिए मुझे पूरी तैयारी करनी पड़ेगी पहले से। देखिए हम लेसन प्लान इसीलिए बनाते हैं कि हम ये पहले से इमेजिन करें और देखें कि जो टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं उसके लिए क्या सामग्री मुझे चाहिए और कहाँ अवेलेबल होगी वो। अगर हम पहले से ये चीज़ प्लान करके जाएंगे तो पहली तो बात है कि हमारी टीचिंग लर्निंग बहुत इफेक्टिव होगी। मुझे सोचना नहीं पड़ेगा, मेरा टाइम वेस्ट नहीं होगा, बच्चे उसको एंजॉय करेंगे और मुझे उसे यूज़ भी करना आना चाहिए। सिर्फ यही नहीं कि मैंने ढूंढ लिया, छांट लिया, ले आई मैं क्लास में, लेकिन मैं उसे यूज़ नहीं कर पा रही हूँ, तो वो भी एक वेस्टेज होगा। तो मुझे सबसे पहले देखना है कि मैं क्या टॉपिक पढ़ाने जा रही हूँ, क्या लेसन पढ़ाने जा रही हूँ, कौन से लेवल के स्टूडेंट हैं, उनका मेंटल लेवल, उनका एज लेवल, उनकी क्लास का लेवल, ये सारी चीज़ें देखकर मुझे करने। सेम टॉपिक के लिए अगर मान लीजिए मैं बड़ी क्लासेस को पढ़ा रही हूँ और सेम टॉपिक में लोअर क्लासेस को पढ़ा रही हूँ, तो एज, उनका मेंटल लेवल, उनकी रिक्वायरमेंट, वो सब मुझे देखना पड़ेगा। फिर उस हिसाब से मैं रिसोर्स और मटेरियल छांटूंगी, उनकी क्वालिटी देखूंगी, उनका कलर कम्बिनेशन देखूंगी, उनका साइज़ देखूंगी, उनकी शेप देखूंगी। छोटे बच्चे हैं तो साइज़ थोड़ा बड़ा होना चाहिए, कलरफुल होना चाहिए, बड़ा फॉन्ट साइज़ होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए, बच्चा देखते ही उसको अट्रैक्ट हो जाए। इस तरह की मैं मल्टीमीडिया लेसन प्लान अगर अवेलेबल है मेरे पास सोर्स तो मैं वो यूज़ कर सकती हूँ, नहीं है तो मैं अपने सीमित साधनों में, अपने कम से कम साधनों में ही किस तरह से अपनी क्लासरूम को इफ़ेक्टिव बनाऊँ, तो मैं अपने जेस्चर के द्वारा, मैं बोर्ड पर भी मैं यूज़ कर सकती हूँ सर, चॉक एंड बोर्ड का भी यूज़ कर सकती हूँ, वो भी एक अच्छा साधन हो सकता है। मैं ड्राइंग बनाकर भी उसको कर सकती हूँ, मैं इमेजिन करवा कर भी उसको यूज़ कर सकती हूँ। क्लासरूम को इतना बढ़िया सजा के रखते, बिल्कुल बिल्कुल, और इमेजिनेशन, चलिए मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैंने बच्चे को इमेजिन करने के लिए बोला, ये मैं घर से, बच्चे घर से ही इसको कोरिलेट कर सकती हूँ। जैसे मैंने अभी एक उदाहरण दिया था शुरू में, मदर की किचन, किचन में बहुत सारी चीज़ें हैं, वहाँ से भी मैं कोरिलेट कर सकती हूँ। तो इस तरीके से कोरिलेट करके हम उनको जो है समझा सकते हैं, बता सकते हैं। तो टीचर को तैयारी करनी होगी, पहले से प्रिपरेशन करनी होगी, पूरी जानकारी इकट्ठी करनी होगी, तभी ये रिसोर्सेज और मटेरियल इफेक्टिवली वो टीचिंग लर्निंग ऑफ ईवीएस में यूज़ कर सकते जी। तो शिक्षार्थियों, इस तरह से आपने देखा कि आज नीरज प्रिया मैडम ने कितने विस्तार से विषय को आपके समक्ष रखा और पूरी तरह से स्पष्ट हो गया कि पर्यावरण अध्ययन का अगर टीचिंग करना है तो उसमें संसाधनों का सदुपयोग किया जाए और उसको बहुत ही रोचक तरीके से प्रस्तुत किया जाए। मैडम मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि आपने विषय को बहुत बढ़िया से यहाँ रखा है, और शिक्षार्थियों मुझे उम्मीद है कि आप इस चर्चा को सुनकर लाभ उठा रहे होंगे।
इसी तरह से हम अगले दिन भी फिर नए विषय के साथ आपके समक्ष हाजिर होंगे। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।